A very good evening and welcome to all the participants of Behind the CP Study Circle to this fourth VCM. I hope all of you are in best of health and are safe at home and will take care of your health in this very, very dangerous COVID scenario. The professional education still continues our efforts to maintain our knowledge are still on, and it is in this context that we are trying to hold this session today. The topic, as you all know, is a very, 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 very relevant topic: tally, integrating GST with tally and using the same in filing GSTR returns. And we have a great speaker today, CA Vandana Dodia madam, to share her immense experience and knowledge with us on this topic. I sincerely wish all of you will benefit on a very, very huge scale. It's also a great news that we have Vasai branch vice chairman Abhishek Tiwari ji with us to give a welcome note for our today's session. Without wasting much of a time, I'll immediately give the chance to Abhishek ji to share his valuable thoughts with us. Abhishek ji, over to you. Thank you, Nikunj ji. Namaste, good evening, all the members. Abhishek ji, Akash, is he audible? Because I'm not able to get his voice. Abhishek ji is audible. Yeah. Akash, the recording is on now. Yes, now my voice is okay. Okay, okay, you're audible, audible, audible. Okay, okay, okay. Abhishek, please go ahead. Thank you, Behind the CP Study Circle, for giving me opportunity for today. Welcome note. Special thanks to CA Nikunj ji, convener of Behind the CP Study Circle, deputy convener CA Ritu Agrawal ji. So both are not only a dynamic leader of our profession, but also a very innovative person for our CA issues. We are also recognized active past convener of Behind the CP Study Circle, CA Sandeep Jain ji, CA Nitesh Kothari ji, and CA Amit Agarwal ji, for present active, we can say, pillars of our study circle. Core committee of study circle, also very hard working, CA Kishore Mehta ji, Sheetal Sharma ji, Akash Agrawal, Nenish Rathod, Mayur Kothari, and Santosh Jaju ji. And it is my privilege, 2 years before, I was also part of the core committee of study circle, and lot of the ground level knowledge and all type of knowledge experience taken from the study circle team. Last year, Behind the CP Study Circle also got the certificate of appreciation from the WSE and appreciation from Vasai branch of WSE with the hands of past chairman, past president, CA Praful Chajar ji. So, Nikunj ji and deputy convener Ritu Agrawal ji also set the example of Kaam Bolta Hai. And Behind the CP Study Circle and branch, also, we can say find out, develop in-house hidden gems. Speaker in Meera Binder like Jignesh Sansara ji, Amar Kakariya ji, Dharmesh Taylor ji, CA Ravi Gupta ji, and many more speaker, we can say hidden gems we have find out and give the opportunity. So, it is very professional platform. Now I want to say about Vasai branch also. Vasai branch till now conducted total 17 structure CP webinars and more than 15 non-structure CPRs for the large benefits of members. We have given approximate 3,700 CP members in last 45 days. I also thanks to my branch dynamic chairman CA Ankit Rathi ji, and beloved secretary, or we can say popular secretary Vijender Jain ji, treasurer Lokesh Kothari,
immediate past chairman J.V. Rajan ji, Saurav Agarwal, and my colleague T.A. Amit Agarwal ji for the giving continued efforts during the lockdown and COVID for the interest of for the benefits of the members and students. Today webinar on the use of tele in compiling or integrated GST return is very, very important or relevant, interesting topic, because without tele we cannot imagination of the accounting, and without GST we cannot imagination of taxation. So use of tele in compiling the GST return, very important for the profession. For our today, we also recognized today's speaker Vandana Madam for his experience. We can say very expert or enhanced speaker today. So I think today session will be very important or very relevant for all the members. So in this word, I thanks entire team of Bind the CP Study Circle for inviting me for today webinar. Thank you. Thank you. Thank you, Abhishek ji. Nikunj bhai, you are on mute mode. Okay. Thank you so much, Abhishek ji, for those lovely words. That's a branch, and we wish you was a branch secretary Vijender ji, and also thank you so much. We are glad to announce that we will also have the august company of GST deputy commissioner Manmeet Singh ji, who will be joining in right from Jodhpur. We'll be definitely be glad to have him here. His experience, his presence will always add to the grace of this session. Now I request my study circle deputy convener Ritu madam to please give the formal introduction of madam. Thank you, Nikunji. Welcome, ma'am, and I welcome all the members to this fourth VCM on integrated GST compliances using tele ERP 9. For this, we have CA Vandana Madam with us. Vandana Madam is qualified as CA in year 1998 and completed DISA ICI in 2004. Madam is also commerce graduate and LLB. Huge list of degrees ma'am is having. She is having a vast experience of 32 years. And madam is expert in income tax and scrutiny assessment. Madam served CA fraternity as convener of Borivali CP Study Circle of ICI for a continuous period of 5 years. Also, she is founder of Borivali CA Women's Wing. It's a networking platform for women CAs. Madam is member of various committees. So the list is huge. So I'm just informing as various committees. Madam has addressed various study circles and have taken workshops of WIRC and various trade organizations as well on the topics like use of tele ERP 9 as audit tools, statutory implementation of GST, TDS features in tele ERP 9. With this, I request madam to please take the charge. Thank you so much. So thank you for the kind introduction. And thank you, Abhishek ji, for that words of wisdom. And Nikunj, thank you for inviting me. And you know, this is something very interesting, you know, delivering a talk online, because we all are used to meet each other and have our seminars ongoing, you know. So this is a newer kind of feeling. And we were discussing how we can take this forward, you know. So what I thought of today's session is that we have a pretty long time, one hour and 45 minutes with us. Because we are starting at this juncture. So I will take you through the start of the company,
पर्सन बिजनेस स्टार्ट करता है वहां से लेके उसका मास्टर क्रिएशन, कंपनी क्रिएशन, मास्टर क्रिएशन, देन जीएसटी कॉन्फ़िगरेशन, एंड देन वी कैन टेक इट फॉरवर्ड. सो दिस इज हाउ द सेशन विल गो ऑन एंड होप यू विल ऑल लाइक द सेशन. लेट्स गो विद दिस. Generally, GST compliance is applicable to manufacturing concern, trading concern, and service industries. All of us know, right? So first of all, there should be enabling features and configuration in Tally. At company level, you can do. For manufacturing and trading concern, you can enable at group level and at stock item level also. So the GST configuration goes in the phase-wise manner. And in case of service industries like chartered accountant, we have at a company level, we can decide the percentage of GST or account group level or at the account ledger level. Customer, vendor, tax ledger also need to be properly configured. There will be some exception reports will be thrown by Tally. And we can then export the GST return. This is how the whole hierarchy will run. So basically, your configuration is always, you know, we have learned is when we were learning CA, SADP also, garbage in, garbage out. So whatever report you will require, it will be always be derived on the basis of what is you are inputting. The data inputted will be giving you the right kind of result. So let's understand that our master configuration should be very fine-tuned. And even I advise that as a CA, we can have this master configuration as an assignment for the company. कि जिनका नया company start होता है या ongoing company को भी अगर they are having trouble, you know, facing while configuration in Tally. So they must have this kind of facility. For normal trading company, you can start with 5,000 and for a manufacturing 10,000 and odd, depending on the size of the company and the level of your time involvement. But I always advise, please do the data configuration, master configuration in the client's company so that a report will be generated properly, because data entry operator is just going to key in the data based on the by the top management or the level of accountant who is doing their work in that company. Then there will be a transaction level configuration, and then there is a reporting level. So Tally has, you know, every screen has a F12. I always, whenever I teach Tally, I always say, see, whatever you are using Tally, just take exploration of F12 screen whenever you get the opportunity. F12 on each screen of Tally. So this is the PPT which they will be sharing with you also. So let's go to the live Tally. I always thought I should be working on Tally, so to have a better idea. So to start with, let's have one company created. This is one data already there, but I will be creating a new company. So on Gateway of Tally, we can create a company or a sample company for you to learn. कि आप जब भी ट्राई कर स्टार्ट करते कोई कंपनी, ऊपर जो होता है वो पाथ होता है कहाँ पे कंपनी सेव होगी जब आप क्रिएट करोगे. उसके बाद आप कंपनी का नाम सेव महेंद्र कंपनी, ओके. देन दिस विल बी मेलिंग नेम, एड्रेस यू पुट हियर, महाराष्ट्र यू हैव टू सिलेक्ट. जीएसटी कॉन्फ़िगरेशन इज स्टेट वाइज, सो दिस इज व्हाट द टेली विल अंडरस्टैंड के यू आर फ्रॉम महाराष्ट्र, सो आई हैव टू टेक दिस एज योर दिस थिंग. यू कैन ऑलवेज पुट फोन नंबर्स, मोबाइल नंबर्स, दीज आर द कंपनीज कम्युनिकेशन डिटेल्स. यू कैन पंच इन हियर, यू कैन पंच इन द मैक्सिमम डिटेल्स व्हाट यू कैन डू एट द टाइम ऑफ डिजाइनिंग योर कंपनी. अगर आपने नहीं किया पहले तो अभी जाके आप ऑल्टर भी कर सकते हैं और डाल सकते हैं वहां पे. उसके बाद फाइनेंशियल ईयर ऑलवेज बिगिन से फ्रॉम 1st of April, बट कंपनी से स्टार्टेड टूडे, सो देन हियर यू विल हैव टू मेंशन 9th of July 2020. सो हाउ इट एक्चुअली वर्क, दैट फीचर्स दे हैव गिवन, बिकॉज फाइनेंशियल ईयर इज
always the accounting year which you are looking for, and the books when the company is formed. Okay, and then there is a Televolt password which I generally don't vouch for, because it is something you can't see the name of the company also if you enable this. So just press enter, jump to the next screen, and use security control. This is very important. Data accountability responsibility problem hai, to aisa nahi hota hai. You properly configure your company. So at the start of the company only, while creation of a company, if you have a security control in a place, you will have better administration. Like, you know, data is in a safe end, right? Properly accounted for, properly, you can say, responsibility you can ask for. So say I put my name, and then you need to remember the password, and once you forget the password, data will become redundant. This is a master password which will authorize others password to get into the tally. I can create my data operator, my account user ID password after once I create my login ID password. Knowledge of tally, but I wanted this session is getting recorded, so let's start from the inception, so those who can refer to this have a better understanding of tally. Now use tally audit features. Most of the companies I visit or I see the data, they are not enabling this feature. You must enable that. Once you enable this, there is one report gets enabled in tally where you will have an idea who has created the voucher and who has altered the voucher. So let's save this. Moment you create one company with these basic ingredients, it will now ask me user ID password. So whatever user ID I punched in, I need to create it here, punch in here. So this company has been started. Let's go to F7 is a feature, accounting features. वो अगर मैं session लूँ तो उसी में मेरे 2 घंटे चले जाते हैं. तो what I am just trying to see, यहाँ पर हम एक important feature मुझे हमेशा बताना रहता है, integrate accounts and inventory. If you say no, what will happen? The stock item will not be picked up by the tally, but still you will have inventory in place. Then accounts only, अगर आपने yes कर दिया तो you cannot have a inventory module. So only service industries where you don't want to have an item name, you can have maintain accounts only, yes. Integrate accounts inventory, no. So the closing stock figure will not be picked up by tally from the inventory modules which we are working on, data entry we are passing on. Then for non-trading account also you should outsource management, because I already also say ke when you are getting service like MTN bill or legal fees bill as far as the trading company is concerned, and that GST configuration, you should enter that voucher through purchase module only. And then for non-trading account also, there should be billed by bill arrangement should be there, so it makes your life simpler later on. Yahan pe enable invoicing, all is yes. Maintain budget, everything is yes. So there is a banking module. Time permits, we can go to banking module after GST. Let's see how much time we can have. Nahi to next session hum kabhi rakhenge uske upar. People have also a query, mention multiple mailing details for company and ledgers. So jinka branch rehta hai, head office rehta hai, ya godown Bhiwandi mein hai, aur aapka registration se Bhayandar se liya hai aapne, to yahan pe agar aap yes karte ho, to aap yahan pe dusra jo aapka address hai wo yahan pe dal sakte ho. This is say main address Bhayandar head office ka yahan par hai, and you can have a godown. To yahan pe aap wo godown ka create karke dal sakte ho. सेकेंड अल्टरनेटिव एड्रेस, और अगर उनका वो जो भी नंबर है वो भी आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो. कंपनी लोगो रहेगा तो आप कंपनी लोगो का पार्ट डालोगे तो आपके इनवॉइस में वो प्रिंट होगा. मार्क चेंज वाउचर इज वेरी इंपॉर्टेंट फीचर फॉर सीए. हमारे वहां क्या होता है, हम जरूरी नहीं है कि हम टेली में डेटा लिखते हैं क्लाइंट का. क्लाइंट के वहां टेली का डेटा होता है, वो लोग हमें मेल करते हैं जिप फाइल डेटा फोल्डर. However, means you are using, the data comes to you which you are not working on, but you are only just finalizing from the point of view of uploading the GST return of the client. So whenever that data comes to your email and or in your PC, you must do first thing, open the tally, go to F11,
एंड मार्क चेंज वाउचर को यस करना है. व्हाट इट इंप्लाइज के जो डेटा बाहर से आपके ऑफिस में आया है उसके बाद आप जो भी करेक्शन करोगे देयर विल बी वन रिपोर्ट ऑफ मार्क वाउचर्स विल बी क्रिएटेड विच मेक्स योर लाइफ सिंपल. कि आप उसी वाउचर्स का XML एक्सपोर्ट कर दो तो सामने वाली कंपनी उसको इंपोर्ट कर सकती है. क्योंकि क्या होता है डेटा आपको आ जाए जरूरी नहीं आप आज के आज ही उसका फाइनलाइज करोगे जीएसटी रिटर्न. यू मे डू आफ्टर 2 days. सो वहां पे तो काम चालू ही है. सो देयर इज ऑलवेज अ यू नो कंप्लेंट बाय दिस थिंग के टेलिका अभी हम ऑन गोइंग है उसका एनी डे स्लो उसका स्क्रीन लेके काम करो तो उसका वहां का काम अटक जाएगा. सो ऑल दैट इश्यूज कैन बी एड्रेस इन दिस मार्क चेंज वाउचर कॉन्सेप्ट. डेटा कम्स टू सीए'स ऑफिस एंड सीए विल जस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल ही विल गो एंड मार्क चेंज वाउचर यूजिंग F11 फीचर्स. आफ्टर डूइंग दैट सो आई विल शो यू सी हियर दिस इज द कंपनी जस्ट क्रिएटेड बाय अस. तो जितना हम काम करेंगे वो सब मार्क वाउचर में आपको दिखेगा. आर वी गेटिंग? क्योंकि जब आपके फोल्डर में आई और आप उसके पर काम कर रहे हो तो इट विल बी टर्म्ड एज अ मार्क चेंज वाउचर. सो लेट्स से यस एंड द आई वांटेड टू शो यू द रिपोर्ट विच यू कैन अंडरस्टैंड कि वही रिपोर्ट आपको उनको भेजना है एक तरह से इफ यू आर डूइंग. क्योंकि अभी क्या होता है 2A आपने डाउनलोड साइट से और देयर वर वन बिल विच वॉज मिसिंग बाय द अकाउंटेंट विच वॉज नॉट इंसर्टेड बाय देम. सो नाउ यू वॉन्ट टू अपलोड द 3B रिटर्न्स यू मे पंच इन एट योर प्लेस इन योर ऑफिस एंड दैट फिर बाद में वो कम्युनिकेशन करते रहने का. तो उससे अच्छा है कि आपको मार्क वाउचर गिव्स यू एन आइडिया कि आपने क्या क्या करेक्शंस मॉडिफिकेशंस क्लाइंट के डेटा में किया है. इन्वेंटरी फीचर्स अगर ट्रेडिंग कंपनी है तो आप उसमें जितना एनेबल करना है वो सब आप यहाँ पे यहाँ एनेबल कर सकते हैं. नेक्स्ट इज स्टैट्यूटरी एंड टैक्सेशन. व्हाट इज वी आर टुडे लर्निंग इज अवर GST. So first of all, I need to enable GST. Then I will say yes. And then regular रहेगा तो regular. आप देखिए GST applicable from 9 July लिख के क्यों आया? Because while creating the company, I financial year was 1st April 2020. And but GST was applicable from 9th of July 2020. So the tally takes that date. एंड देन अपना जो भी महाराष्ट्र का नंबर है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं. आई नीड टू करेक्ट दिस लेटर ऑन वेरीफाइड क्योंकि वो गलत है. यहाँ पे आपका मंथली है या क्वार्टरली आप इनिशियली डाल दो तो वो हिसाब से टैली आपको ट्रैकिंग करेगा. ईवे बिल अगर एप्लीकेबल है तो आप यस कर सकते हो. यहाँ पे मेनली सर्विस इंडस्ट्रीज देर इज स्टिल आई थिंक एनेबल टैक्स लाइबिलिटी ऑन एडवांस रिसीट है. ट्रेडर के लिए अभी नहीं है बट आई विल एनेबल टू शो यू द ट्रांजेक्शन. अगर मुझे ट्रांजेक्शन एडवांस रिसीट पे करनी है तो आई हैव टू शो दिस राइट. अदरवाइज आपको नहीं समझेगा. एनेबल टैक्स लाइबिलिटी ऑन रिवर्स चार्ज. ट्रांसपोर्ट में अभी भी RCM चालू है तो वहां पे आपको ये यूज करना है. इवन फ्रॉम लॉयर लीगल फीस जब आप लेते हैं तो करना है. तो अभी यहाँ करना है. अगर ये फीचर्स आपने एनेबल ही नहीं किया है तो वो ट्रांजैक्शन लेवल पे आपको वो एंट्री करने को ही नहीं मिलेगा. सो बेसिकली मास्टर कॉन्फ़िगरेशन इटसेल्फ इज अ वेरी की फैक्टर व्हेनेवर यू आर यूजिंग टैली कंटिन्यू थ्रू ऑल दिस फीचर्स. हां एंड अगेन माय देयर इज अ वर्ड ऑफ कॉशन. अगर एक बार डेटा स्टार्ट हो गया है और बाद में आप कुछ भी करेक्शंस करते हो प्लीज टेक अ डेटा बैकअप बिकॉज़ सम व्हिच इनएडवर्टेंटली यू डू मे मेक द डेटा इनकंपेरेबल और देयर इज अ सम प्रॉब्लम्स इन डेटा. So always take a backup if the data is very huge and already started company. Fresh company, everything is in your hand, so better. But आपको कभी भी corrections किसी की और company की जो ongoing company है, take a data backup, then do research, then everything you found okay, then the new company take the final company and send the data to the client for ongoing features of that. यहाँ पे अगर आप कंपनी लेवल पे भी आपको सेट करना है कर सकते हैं. आइडियली आई डोंट प्रिफर एंड आई डोंट अलाउ. अगर आप एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनी है तो प्रोवाइड LUT बोन डिटेल्स. यहाँ पे आपको जो डालना है वैलिडिटी वो सब आप यहाँ से की इन कर सकते हैं. सो दिस इज दी फाउंडेशन. अगर आपका फाउंडेशन सही रहेगा तो आगे का आपका सब कुछ सही रहेगा. अब आपको पता है कि ये सब यस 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 क्यों दिख रहा है? क्योंकि मेरी ऑलरेडी एक कंपनी वहां पे खुली है. उस कंपनी में ये सब फीचर्स एनेबल्ड है. That's why it is showing yours. क्योंकि अगर आप नई कंपनी क्रिएट करोगे तो ये कुछ नहीं दिखेगा. Enable TDA कुछ नहीं होता है.
वो हमें कुछ सब सब एनेबल करना पड़ता है। मैंने वो दो कंपनी जो खुली थी मैं बोला चालू ही रखती हूँ ताकि मुझे वापस खोलने के टाइम पे ज्यादा टाइम नहीं जाए करके। सो दैट्स व्हाई दैट कंपनी वाज देयर। ओके सो दिस इज द बेसिक फाउंडेशन, हमने कंपनी क्रिएट कर ली। अब हमारा काम है मास्टर क्रिएट करना। तो हम जाएंगे अकाउंट्स इंफॉर्मेशन में। जैसे कि हमें सबको पता है न्यू कंपनी में सिर्फ दो लेजर आते हैं टैली के, उसके बाद आपको उस लेजर्स क्रिएट करने पड़ते हैं। When the GST launched, you know, we were even I myself when I was giving lectures, we were telling कि आप CGST करिए, SGST करिए, तो वहाँ पे डेटा तो मिलता ही है आपको, but still with the passage of time, जब हम annual return बनाने बैठे और हमारा when we encountered कि it is ideally what I suggest is that we should have a separate set of input and output because then your checking becomes easier. While C बनाने के time पे भी हमें बहुत comfortable हो गया जब हमने input CGST, SGST, IGST account अलग से create किए थे और similarly output and RCM के भी अलग. So ideally we must understand कि why there should be a separate vouchers which will help us, you know, at the time of the reporting. तो पार्टी लेजर्स हम क्रिएट करते हैं तो प्रॉपर जीएसटीएन हमें डालना है, सिलेक्शन डालना है कि रजिस्टर्ड है यूआरडी है, सो योर डेटा ऑपरेट बिटवीन दैट वे, डोंट सरपास एनीथिंग, प्लीज इनपुट एवरीथिंग, एवरी डिटेल्स इज वेरी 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 कैटेगरिकली इंपॉर्टेंट बिकॉज हाफ वर्क इज डन वंस योर मास्टर इज प्रॉपरली फिगर्ड, दैट इज व्हाट आई बिलीव। सो दिस इज हाउ इट विल रन द हायरार्की जीएसटी की कंपनी लेवल्स स्टॉक आइटम। तो अगर आपका जो स्टॉक ग्रुप है उसमें उसके नीचे जितनी भी आइटम्स है तो आप स्टॉक ग्रुप लेवल पे भी एक बार कॉन्फिगर करो, चलता है। जनरली मैं स्टॉक आइटम पे करती हूँ और लेजर में भी मैं लेजर लेवल पे कॉन्फिगरेशन करने का प्रेफर करती हूँ। स्क्रीन लुक्स लाइक, सो लेट्स क्रिएट वन लेजर इन आवर टैली। सो अकाउंट इन्फॉर्मेशन लेजर, लेट्स क्रिएट। Sundry data is what you will select. Maintain bill by bill is must, should be preferred. This is why important. अगर वो creditors भी 180 days का अगर हमको वो reversal करना है तो credit entry या bill by bill आपने knock off ही नहीं किया है तो humanly impossible है कि आपको report check कर पाओगे। ये सब इंफॉर्मेशन आइडियली आपको भरनी चाहिए। I'm just careful. What is next for us? Simplet. Regular dealer. Now let's go to some CGST ledger configuration. So output CGST, by now everything is settled but master configuration is the challenge. Agar aap sahi karoge CGST, so what you'll select is GST. Don't define percentage here. TDS applicable? Obviously not applicable. There are judgments on CGST, they should not cut. Control R करने से पुराना ledger फिर से repeat होता है. There's the shortcut over there. Then आप select करते जाएंगे जैसे जैसे maintain bill by bill no करना है यहाँ पे. अनडिफाइंड को नॉट एप्लीकेबल करना है आपको। कंट्रोल आर थोड़ा रिपीटेशन लगेगा बट इट इज अ मस्ट बिकॉज सम मे वाचिंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम। जीएसटी इंटीग्रेटेड टैक्स, कंपनी की पॉलिसी के हिसाब से वो राउंडिंग ऑफ अगर आपका है तो आपको करना है नॉर्मल राउंडिंग।
ये हमने तीन आउटपुट बनाए, सिमिलरली हम इनपुट ही बना लेते हैं साथ साथ में, ताकि जब डेटा एंट्री करें हमें समझ में आवे। हम लोग तो प्रिफर करते हैं कि सामने लैपटॉप लेके आप लोग भी वो ही सब करेंगे तो इजी होता है। हमने ऐसे सेशन भी लिए थे जब हम लाइव पर्सनल लेवल पे जाके करते थे, सो दैट वाज यू नो सो पीपल फील, कभी बोर्डम नहीं आवे। क्योंकि कोई इंसान आप खाली आइडियली स्क्रीन को देख रहे हो तो क्या करेंगे आप, इंसान का एक है 5 मिनट से ज्यादा वो अटेंटिव नहीं रह सकता है। सो हमने तीन आउटपुट क्रिएट कर लिए हैं, लेट्स सी व्हाट आवर पीपीटी सेज। सप्लाई लेजर्स एंड कंट्रोल अकाउंट्स, देयर इज एनेबलमेंट ऑफ जीएसटी रेट एट मास्टर लेवल इफेक्टिव फ्रॉम द डेट, वो हो गया। देयर आर 27 नेचर ऑफ आउटवर्ड ट्रांजैक्शंस रेडिली अवेलेबल एंड 31 नेचर ऑफ ट्रांजैक्शंस फॉर इनवर्ड सप्लाई अवेलेबल इन टैली। वी कैन ऑल्सो कॉन्फिगर फॉर कैपिटल आइटम्स, करंट लाइबिलिटी, गुड्स और सप्लाई एलिजिबल नॉट एंड इन नॉन जीएसटी गुड्स, ऑल दैट वी विल practically do, so to give you idea how it looks whenever you are entering, you can have this or the pop-up window will throw you. So select the right transaction. If you select properly, your GSTR 3B will be readily available from the tally itself. There is 31 nature in supply transactions which you can see. All of us has seen it, but हम जल्दी जल्दी bypass करते हैं या हमें दिखता नहीं है, हम ज्यादा attentive नहीं होते। But we must understand that Tally has tried to incorporate whichever transaction supply transaction is available, and we also suggest that any of your transaction which is not falling in this list, kindly inform us so that can be incorporated in the next version of Tally. Okay, numbering system. So after this, I show you the live hum configuration in voucher type mein kaise kar sakte hain. Let's go to voucher type. क्रिएट, तो हमें करना है जीएसटी इनवॉइस और हम सेल साइड को सिलेक्ट करेंगे, तो सिलेक्ट द सेल्स वाउचर टाइप एंड देन यू कैन हैव ऑटोमेटिक मैनुअल ओवरराइड, प्रिवेंट डुप्लीकेट, यस यू कैन ऑलवेज यूज एडवांस कॉन्फ़िगरेशन फॉर दैट प्रीफिक्स एंड सफिक्स। विड्थ ऑफ न्यूमेरिकल पार्ट, दिस इज डिफाइंड बाय से माय 9999, सो फोर कैन फोर और फाइव कितने आपके बिल बनने वाले हैं उस हिसाब से यहाँ पे आपको डिसाइड करना है। सो इफ आई डिसाइड फोर एंड प्रीफिल विद जीरो, यस सो इट स्टार्ट्स 1st July, यहाँ मंथली चेंज होता है। सो सपोज दिस इज बाइंडर बीएससी ऑब्लिक स्टडी सर्कल, दिस इज माई प्रीफिक्स and then you will have suffix also, the J general libro 2021 and then you save it. अभी हमने आइटम क्रिएट नहीं किए इसलिए वाउचर क्लास पे नहीं जा सकते हैं। यहाँ पे आप जीएसटी इनवॉइस, डिफॉल्ट बैंक, हमने बैंक अभी सिलेक्ट नहीं किए हैं, डिफॉल्ट ज्यूरिसडिक्शन यहाँ पे थाने हो जाएगा अगर बाइंडर है तो, यूज एज अ टैक्स इनवॉइस। यहाँ पे आप डिक्लेरेशन है उसको ऑल्टर कर सकते हो, वी डिक्लेयर यहाँ पे आपको जो लिखना है इट इज एडिटेबल एंड देन आप इसको सेव कर दीजिए। एक हो गया कि हमारे पास एक बैंक का हम क्रिएट कर लेते हैं ताकि हम डिफॉल्ट में वो दिखा सके। जब भी आप अकाउंट क्रिएट करते हो डोंट बाईपास एनी थिंग विच इज रिक्वायर्ड। कैन यू सी द लिस्ट ऑफ बैंक्स अवेलेबल ऑन स्क्रीन, 482 डाउन, 35 अप, दे आर ऑलमोस्ट ट्राइंग टू कवर मोस्ट ऑफ द बैंक। आप चेकबुक का सेटअप भी कर सकते हो, यहीं से नंबर डाल सकते हो आपका। जब आप पेमेंट की एंट्री करोगे टैली विल पिकअप द चेक नंबर फ्रॉम दिस। This is not the today's topic, but still I have gone there. यहाँ पे ऑटो बैंक रिकंसिलेशन अगर आप कॉन्फिगर कर दोगे
तो यहीं से वो आपका वो ले लेगा. एंड दिस इज आई विल जस्ट लाइक टू शो यू कि अगर आप चेक प्रिंटिंग करोगे तो चेक भी यहीं से प्रिंट हो सकता है. बाय डिफॉल्ट आपकी चेकबुक कैसे दिखते हो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं. सो यू डिफाइन इट हियर एंड इट विल पिकअप एंड व्हाइल प्रिंटिंग इट विल प्रिंट द चेक. आप प्रिंटर में डाल दीजिए चेक, आपका चेक प्रिंट हो जाएगा. सो नाउ आई जस्ट नाउ क्रिएटेड द बैंक कोड. आई शुड डू वाउचर टाइप में जाके, अल्टर में जाके, जीएसटी इनवॉइस में जाके आई विल गो टू डिफॉल्ट बैंक. यहाँ पे मुझे बैंक ऑफ बड़ौदा डाल देना है ताकि जब मैं मेरा जीएसटी इनवॉइस जनरेट होगा माय बैंकिंग डिटेल्स विल बी प्रिंटेड इन माय इनवॉइस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस वाज जीएसटी इनवॉइस. सिमिलरली परचेज मैं हमेशा रेकमेंड करती हूँ या एडवाइस करती हूँ कि आप जो भी एक्सपेंस में जीएसटी क्लेम करने वाले हो इनपुट क्रेडिट, प्लीज क्रिएट एक्सपेंस वाउचर ऑल्सो. सो वाउचर टाइप में जाके अगर अलग से आप एक्सपेंस वाउचर क्रिएट कर दीजिए जीएसटी के लिए, ताकि उससे क्या फायदा होगा, आपका 3B कॉन्फ़िगरेशन अच्छा हो जाएगा. ठीक है, मैंने एक क्लास बना के रखा है अपने लिए तो वो इजी रहता है वहां पे सेटिंग करने के लिए. ऑटो अकाउंट लेजर सिलेक्शंस ये हम कॉन्फ़िगर करेंगे आफ्टर वी हैव समथिंग कॉल्ड सब फ्री इन्वेंटरी, क्योंकि इन्वेंटरी होने के पहले. लेकिन हमारी इन्वेंटरी 12% की भी हो सकती है 18% की, क्योंकि मुझे आपको वो भी दिखाना है कि एक ही बिल में 12 और 18 तो टैली विल पिक अप फ्रॉम द इन्वेंटरी. एंड अकाउंट इन्फॉर्मेशन में आपको लेजर में और एक क्रिएट करना पड़ेगा, सेल्स जीएसटी 18% अंडर सेल्स अकाउंट. Inventories values are affected. Yes, definitely affected. GST applicable. Yes. Sales. यहाँ पे हमें कुछ करना नहीं है, अंदर जाना ही नहीं है, क्योंकि I will pick it up from the item level. So I don't go inside the while I'm creating that ledger. I don't go inside. हम लोग 5% लेंगे ताकि हमें work calculation easy हो जाता है. I want to show you the calculation. Just select the goods and then not applicable कर दीजिए यहाँ पे. ये आपका sales हो गया. Similarly you will have a purchase GST 5% purchase account. क्या कर रही हूँ मैं, मुझे ये वैल्यू एडेड टैक्स परेशान कर रहा है तो मैं उसको क्लोज कर रही हूँ ताकि यहाँ से हट गया. देखो अभी वो गुड्स के बाद वो आएगा ही नहीं. टीडीएस फीचर्स एक्चुअली सिखाना चाहिए इसलिए रखा है, वो भी नहीं चाहिए टेम्पररी. आप नई कंपनी है मेरी तो मैं यहाँ से उसको नो कर दूंगी. सो इट विल नॉट पॉप अप, यू नो यहाँ पे वो पॉप अप ही नहीं करेगा. कैन यू सी द डिफरेंस, नाउ इट इज नॉट पॉपिंग अप. सो परचेज हो गया मेरा. Similarly, I will have a purchase of 12% applicable. सिर्फ goods लिखना है मुझे यहाँ पे. अब हम जब create कर ही रहे हैं तो let's create some legal fees dash RCM वाली जो है हमें पता है जिसमें हमें RCM लगाना ही है. This will be your direct. So GST applicable आप yes करोगे और यहाँ पे जाके आपको क्या करना पड़ेगा, नेचर ऑफ ट्रांजैक्शंस, ये अपना परचेज है राइट. रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल, यस. Ineligible for input credit? No. अगर है तो वहां पे वो लिखना है आपको. ये हमने लीगल फीस आरसीएम का एक खाता खोल दिया. फिर होता है प्रोफेशनल फीस, हमारी जो ऑडिट फीस उनको जाती है. इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, इनफैक्ट आई वॉज थिंकिंग मैं एक साथ में टीडीएस बना सकती हूँ कि नहीं. वी हैव 547, वी हैव एन आवर ना टू गो. चलो ठीक है, नहीं तो
बहुत से लोगों को वो इश्यू था कि अगर हम जीएसटी वाला जब प्रोफेशनशिप का वो वी बिल कैन मैडम वी कैन एक्सटेंड बाय शैल आई टेन डू, फिफ्टीन मिनट्स नॉट यस यस मैडम श्योर श्योर तो कर मैं लीजिए सीरियस चलेगा दिखाई है दूँ ना, इतना क्योंकि जब हम गुंजाइश मिले परचेस वाउचर डालेंगे ना लोगों को वो प्रॉब्लम होता है कि जब हम यस परचेस बुक करते हैं तभी यस वो टीडीएस खुद काटना चाहिए, मुझे नहीं मेहनत करनी चाहिए. सो लेट्स से कर यस, लीजिए मैडम क्योंकि ये ऑन गोइंग डे टू डे हमको लगता ही है ना. सो लेट्स यस अंडरस्टैंड दैट. सो प्रोफेशनल फीस में आपको जब लगता है तो मैं देखो यहाँ तक पहुंची थी एप्लीकेबल, आई विल से यस क्योंकि मुझे पता है ये मेरी परचेज टैक्सेबल है और रिवर्स चार्ज नहीं करना है क्योंकि ऑडिटर मुझे बिल भेज रहा है. ठीक है, सर्विसेज है यहाँ पे अनडिफाइंड की जगह पे आपको एप्लीकेबल करना है. जैसे ही आप एप्लीकेबल करोगे वो पूछेगा न्यू कैटेगरी, सो यू डिफाइन द कैटेगरी नेम एज अ प्रोफेशनल फीस, इट इज सेक्शन 194J. देन यू टेक अ पेमेंट कोड इज 94J, रेमिटेंस कोड मुझे खुद को पता नहीं है. विथ अभी देखो 9 जुलाई को मैं कर रहा हूँ तो 7.5% आई हैव टू राइट, अप टू 14 मई 10% था राइट, एंड विदाउट दिस 20%. थ्रेशोल्ड लिमिट आपको यहाँ पे डिफाइन कर देने की 30,000. ठीक है ना, दिस विल टू प्रिलिमिनरी होमवर्क जितना करेंगे. अच्छा, अभी प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी आप जब खरीदते हो, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी 18% की भी आती है, तो 18% अलग से ही आप अकाउंट खोलिए. परचेज टैक्सेबल जितना आप ड्रिल डाउन करोगे, और देखो ये वन टाइम जॉब है, आप एक दिन लो उस क्लाइंट का अच्छे से बना के रख दो ना, फिर उसके अकाउंट को सिर्फ एंट्री करनी है और कुछ नहीं, दिमाग नहीं चलाना है उसमें अपना. ये मेरा हो गया पर्च प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी और प्रिंटिंग क्रिएट करनी पड़ेगी ना. लिखते हैं हम आउटपुट पीजीएसटी आरसीएम, ऐसा हमें क्रिएट करना चाहिए. ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाके आपको वापस से जीएसटी में चले जाइए, सेंट्रल टैक्स में चले जाइए, टीडीएस नॉट एप्लीकेबल. वो मुझे पता है, वो हर बार मुझे पूछते रहेगा, इसलिए अवॉइडिंग दैट. आउटपुट सीजीएसटी देन एसजीएसटी, और ना मेरे को वो बाईपास करना भी अच्छा नहीं लगता. आई टीच माई स्टूडेंट ऑल्सो के भाई जो जितना हम किसी को बाईपास करेंगे ना, फिर वो अपने रिपोर्टिंग में परेशानी होगी. सो नॉट एप्लीकेबल, देखो मैं उसको वो करना ही चाहिए नॉट एप्लीकेबल. आप अनडिफाइंड रखते हो ना, वो फिर टैली को समझता नहीं है मुझे क्या करना है इस चीज को. सो ऑलवेज डिफाइन, लाइफ में रूल्स भी डिफाइन रहते हैं तो एम्बिग्विटी कम होते जाती है. तो सेम इज द केस विथ एनी सॉफ्टवेयर, एनी टैली और एनी सैप, वॉट एवर यू आर यूजिंग, प्लीज बी क्लियर वॉट यू आर डूइंग, यू नो, अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट प्रॉपरली एंड एग्जीक्यूट. हमने आउटपुट तीन लाइबिलिटी क्रिएट कर ली, तो सामने सामने इनपुट भी मुझे सेम, या मतलब जब मैं पेमेंट करती हूँ ऑन पेमेंट बेसिस वी आर गेटिंग द सेट ऑफ, सो आई शुड हैव दैट इनपुट अवेलेबिलिटी. और मैं क्यों अलग रखती हूँ, क्योंकि उनका GSTR 9 में वो अलग से हमसे मांगते हैं कि आरसीएम का इनपुट कितना था, आरसीएम की लाइबिलिटी कितनी थी. तो जो चीज वो अलग अलग मेरे से मांगते हैं तो मैंने वो अलग अलग डिफाइन करना सोचा है, दैट वेन एवर दे आस्क मी चलो इसका डिटेल दीजिए, देखो ये हमारा इनपुट सेम अकाउंट है, सो दैट बिकम्स इजियर अस ऑल्सो एट द टाइम ऑफ असेसमेंट. तो हमें जब भी लेजर क्रिएट करते हैं या कोई भी डेटा एंट्री करते हैं, प्लीज रिमेम्बर असेसमेंट एंड ऑडिट इज गोइंग टू टेक प्लेस. जस्ट हमें डेटा एंट्री अभी करनी है कोई भी चीज में, सो दैट शुड बी फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग. वी शुड क्रिएट इन अवेयरनेस क्रिएट इन द अकाउंटेंट, डेटा ऑपरेटर और रूल्स एवर रूल. मेरा ये आप लोगों को मैसेज रहेगा कि जब भी आप काम करते हो, जो भी काम करते हो, इतना मन लगा के करो कि फिर उसमें आपको दूसरी बार देखना नहीं पड़े. इनपुट एसजीएसटी आरसीएम, और मेरे को इनपुट आईजीएसटी आरसीएम भी बना देना चाहिए लगे हाथ, राइट? ओके, सो ड्यूटीज एंड टैक्सेस, अदर्स की जगह पे हम जीएसटी लेते हैं, हम यहाँ पे इंटीग्रेटेड टैक्स लेते हैं,
यहाँ पे जाके हम डिफाइंड को नोट एप्लीकेबल. सो दिस इज हाउ द मास्टर्स आर क्रिएटेड. बट जब हम लाइबिलिटी क्रिएट करेंगे तो किसी एक अकाउंट को तो मुझे डेबिट करना पड़ेगा ना, क्योंकि जब मैं पेमेंट करूंगी तब मुझे सेट ऑफ मिलेगा. तो पेमेंट तो मैं करूंगी तभी मैं जो आउटपुट लाइबिलिटी क्रिएट वो आउटपुट सीजीएसटी आरसीएम आउटपुट एजीएसटी आरसीएम मैं उसको डेबिट करूंगी कि डेबिट आउटपुट अकाउंट एंड क्रेडिट माई बैंक अकाउंट फ्रॉम विच आई एम मेकिंग द पेमेंट. सो टू क्रिएट द लाइबिलिटी आई शुड हैव वन लेजर. सो वी हैव डिजाइन कि टैक्स ऑन आरसीएम करके एक अकाउंट आप पहले क्रिएट कीजिए एंड इट इज जस्ट अ जनरल अकाउंट विच वेयर आई वांट टू पार्क द एंट्री बेसिकली राइट. क्योंकि मैं टैक्स ऑन आरसीएम डेबिट करूंगी कुछ क्रेडिट होगा और जब मैं इनपुट करूंगी तब मैं इस अकाउंट को रिवर्स कर दूंगी तो मेरा टैक्स ऑन आरसीएम भी जीरोइज हो जाएगा. आर वी अंडरस्टैंडिंग लॉजिक बिहाइंड क्रिएटिंग दैट. सिमिलरली यहां तक अगर हम पहुंच गए हैं तो टैक्स ऑन एडवांस रिसीट भी हम क्रिएट कर ही देते हैं ताकि हमें वो ना समझ में आ जावे. बराबर है ना, टैक्स ऑन एडवांस रिसीट. सो इनिशियली वन शुड अंडरस्टैंड कि वी आर डूइंग. अगर आपका मास्टर क्रिएशन परफेक्ट हो गया आइडियली मुझे लगता है बहुत प्रॉब्लम आने चाहिए और फिर भी थोड़ा सा प्रॉब्लम रहना चाहिए तभी आप लोग हमारे पास आएंगे, आपको टीचर की जरूरत पड़ेगी. तो कभी कभी ऐसा लगता है ना कि लॉज आर बिकम मेड कॉम्प्लिकेटेड सो दैट सीएस कैन वर्क अराउंड इट. ओके, जर्नल कॉन्फिगरेशन फॉर एडजस्टमेंट जीवीस वो तो हम जब करेंगे. एक्सपेंस जर्नल्स है उसकी जगह पे मैंने एक्सपेंस वाउचर ही अभी बनाना चालू कर दिया सो इट बिकम्स ईजी. देर आर 11 टाइप ऑफ आउटवर्ड सप्लाई ट्रांजेक्शन B2C B2B यहाँ पे वो पूरा नरेट किया हुआ है. तो हर एक की एक एक एंट्री भी अगर हम पार्क कर लेते हैं 11 एंट्री है. लेट्स सी, फर्स्ट एंट्री इज B2B सेल्स ट्रांजैक्शन. अब उन्होंने B2C सेल्स किया है बट हम तो पहले परचेस करेंगे ना, हमारे पास इन्वेंटरी नहीं है तो हमारी कंपनी तो आज ही. सो लेट्स हैव समथिंग. अब हमारी कंपनी आज खुली है तो क्रेडिटर भी तो क्रिएट करना पड़ेगा. मैंने देखो अभी बहुत सारा क्रिएट किया, लीगल फीस क्रिएट किया, प्रोफेशनल फीस क्रिएट किया. सो आई शुड हैव टू, वन लॉयर अकाउंट, वन ऑडिटर अकाउंट and one creditor account. So let's create that, right? So creditor one, sundry creditors, correct? And obviously you will maintain bill by bill details taki aapko pata chale. Default credit period is 30 days and isme hame nahi katna hai TDS but hum lawyer mein katenge. Lawyer dash one. अभी सन्डरी क्रेडिटर्स में भी मैं आपको ग्रुपिंग सिखाती हूँ कि आपको नया ग्रुप क्रिएट कर देना चाहिए. इट इज क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस. मैंने वहां पे वो पर्टिकुलर सेल पे जाके सिर्फ ऑल्ट सी प्रेस किया है टू क्रिएट अ न्यू ग्रुप. नाउ क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस ऑब्वियसली आई विल क्रिएट अंडर सन्डरी क्रेडिटर्स. ऑलवेज हैव न्यू ग्रुपिंग. सो जब आप डिस्क्लोज करते हो रिपोर्टिंग आपका काम थोड़ा रिसेंटली डिसेंटली दिखता है आपको तो मैं हमेशा प्रेफर करती हूँ कि वो उस हिसाब से मैं करूँ. लॉयर्स शायद कभी एडवांस भी होता होगा सो वी कैन हैव अ 7 days. एंड यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि TDS डिडक्ट करना है राइट. सो नाउ अंडरस्टैंड वहां पे जब हमने लीगल फीस लिखा था खाली कैटेगरी डिफाइन हुई थी. यहाँ पे नाउ इंडिविजुअल है फर्म है दैट यू नीड टू डिसाइड. तो लॉयर वन लिखा है, लेट्स अंडरस्टैंड इट इज इंडिविजुअल HUF रेसिडेंट करके हम एक बार. सो नीचे वो पूछता है, टैली इज आस्किंग यू डिडक्ट TDS इन सेम वाउचर. यस वी मस्ट अप्रिशिएट, वी विल डिडक्ट इन द सेम वाउचर. ओके एंड देन वी विल हैव दैट पैन नंबर वाला चीज. अगर नहीं डालेंगे तो वो हमें क्या करेगा, 20% पे लेके जाएगा. एंड आई डोंट वॉन्ट टू गो टू 20%. आई वॉन्ट दैट इट कट्स एट 7.5%, राइट करेक्ट. नो रेगुलर है, नहीं ये रेगुलर नहीं है. ये कौन है, ये अनरजिस्टर्ड. उसके लिए तो हमें आरसीएम भरना पड़ता है ना, बिकॉज इज अनरजिस्टर्ड वी हैव टू पे आरसीएम ऑन अ लीगल फीस. सो यहाँ पे देखो रजिस्ट्रेशन टाइप में अनरजिस्टर्ड आपको डिफाइन करना है. अनलेस यू डिफाइन टैली विल नॉट अंडरस्टैंड दैट देयर इज अ लायबिलिटी पेड बाय यू. सो मैंने यहाँ पे अनरजिस्टर्ड कर लिया है. उसके बाद हम जाएंगे से चार्टर्ड अकाउंटेंट. सो ऑडिटर नंबर वन. क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस रहेगा, उनके लिए एक्सपेंसेस है. यहाँ पे TDS डिडक्टेबल यस कर दो. ये एक पार्टनरशिप फॉर्म है जो हमारा काम करती है तो हम उनको यस करेंगे, सेम वाउचर में करेंगे. यहाँ पे जाके हमें उनका पैन नंबर भी डालना पड़ेगा क्योंकि हम उनका है.
रेगुलर है, उनका हम ये नंबर भी डालेंगे ना। बीच बीच में ना निकुंज कुछ बोला कर, मेरे को ऐसा लगता है मैं अकेले अकेले बोल रहा हूँ, मोनोटोनस हो जाता है। और मुझे तो इतना आदत है लोगों के साथ जुड़ के यस बात मैडम, करने। हाँ, इतना हाँ हाँ बोलते रहना, सही जा रहे हैं ना भाई। ओके ठीक है मैडम, बट आप कोई हाँ क्वेश्चन तो, को ना वाला हाँ आंसर मत तो दे देना, मैं सब में हाँ बोलने वाला हूँ। नॉट लाइक दैट, मैं तो बोलती हूँ पार्टिसिपेंट को कोई क्वेरी है ना उसके लिए एक 10 मिनट रखेंगे लास्ट में, यस यस मैडम, के श्योर, जो वी डू दैट, सीरियस वी डू दैट। काफी सारे हो जाएंगे। तो हम कहाँ पहुंचे थे, देखो हमारे पास लॉयर आ गया, हमारे पास ऑडिटर आ गया, हमने एक क्रेडिटर बनाया, नहीं बनाया ना, एक बनाया ना, शायद एक बनाया। तो हम देख लेते हैं लेजर्स में जाके, डिस्प्ले में जाके, आहा कितना सारा खुल गया है अपना लेजर्स। अभी देखो क्रेडिटर वन में क्यों वापस आई मैं, ये महाराष्ट्र का है, ये लोकल बंदा है, अंडरस्टैंड दैट थिंग। एंड आई वांट के इंटर स्टेट परचेज मेरा जो अगर होता है, क्योंकि मैंने देखो क्या किया था, परचेज में 18% खोला, और शायद अंदर जाके मैंने परचेज टैक्सेबल डिफाइन किया है या नहीं किया है, अब मुझे वो देखना पड़ेगा। क्योंकि क्या होता है, एक होता है वाउचर, वो खुद डिफाइन हो जाता है कि अगर आप इंटर स्टेट परचेज कर रहे हैं तो टैली खुद समझ जाता है कि मुझे ये इंटर स्टेट परचेज में लेके जाना है, इसलिए हम लोग जाके वो डिफाइन नहीं करते। लेकिन मुझे ये बराबर याद है कि आज अभी मैंने जब क्रिएट किया परचेज जीएसटी 18%, मैं अंदर जाके परचेज टैक्सेबल लिख के आ गई हूँ, राइट, अंडरस्टैंड दैट थिंग। सो लेट्स क्रिएट अ न्यू क्रेडिटर हु इज आउट ऑफ महाराष्ट्र। हमें वो सिनारियो समझने हैं, सी मास्टर क्रिएशन प्रॉपर रहेगा तो ही हमारा डिजायर्ड रिजल्ट आएगा। क्रेडिटर नंबर टू, बी केयरफुल, दिस इज नॉट अ सन्ड्री, दिस हैज टू बी सन्ड्री क्रेडिटर्स, मेरा गुड्स का है। मतलब आप सन्ड्री क्रेडिटर्स में दो ग्रुप भी खोल सकते हो, क्रेडिटर्स फॉर गुड्स, क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस आइडियली। सो प्रॉपर फिल्टर और रिपोर्टिंग्स आ सकती है। से 30 डेज क्रेडिट पीरियड है, इसका टीडीएस डिडक्टेबल नहीं है, लेकिन ये हम उसको गुजरात का कर देते हैं, ठीक है ना। मेरे पास जीएसटी नंबर अभी है, 24 से स्टार्ट होता है, लेकिन एक बार रजिस्टर में हमने रख दिया है तो वो कंट्रोल एक कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। क्रेडिटर बन गया, सब बन गया, कुछ और बाकी है, ट्रांजैक्शन में जाके फिर देखते हैं, लेट्स सी व्हेन वी गो टू ट्रांजैक्शन। क्योंकि टेली का एक तो बेनिफिट ये है, जहां अगर ट्रांजैक्शन लेवल पे हो वहां से भी लेजर क्रिएट कर सकते हो, एम आई राइट। सो दैट इज अ फन व्हेन यू आर वर्किंग विद टैली। तो फर्स्ट एंट्री वॉज दैट कि यू, आपने कुछ, ये तो सेल दिखा रहा है लेकिन मुझे पहले परचेस करना है, मेरे पास कुछ आवे तो सही फिर मैं कुछ करूं, सेल करने के लिए परचेस तो करना पड़ेगा ना। तो उसके लिए सबसे पहले मुझे कोई निकुंज आइटम बताओ, क्योंकि हमारी इन्वेंटरी तो जीरो है, हमारे पास कुछ नहीं है, हम स्टॉक आइटम क्रिएट करेंगे, देखो पूरा खाली पड़ा हुआ है। तो लेट्स क्रिएट सम आइटम निकुंज। तो मैडम महेंद्र का बना रही हो तो मैडम स्टेशनरी बना दीजिए, पेंस, स्टेशनरी ओके, पैड्स। सो यू हैव अ, पहले बॉल पेन ले लेते हैं, बॉल पेन, राइट। यस सो अभी देखो यहाँ पे ये प्राइमरी है। जब आप डेफिनेशन करते हैं ना ग्रुप का, समझो कि मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न होती है, हम तो ये मान के चल रहे हैं कि हम ट्रेडिंग कंपनी का कर रहे हैं, तो अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का करते हैं तो आपको पहले 3 स्टॉक आइटम में ग्रुप बना देने चाहिए, लाइक रॉ मटेरियल, फिनिश गुड्स एंड वर्क इन प्रोसेस, डिपेंडिंग ऑन द कंपनी। साथ साथ क्यों बोलते जा रही हूँ, ताकि आपको सिनारियो दिमाग में बैठते जावे। तो यहाँ पे अगर कुछ है नहीं तो अभी हम प्राइमरी लेके चल सकते हैं। यूनिट्स, ये यूनिट्स मेरा इतना फेवरेट सब्जेक्ट है, अगर हम चार्टर्ड अकाउंटेंट है और हमारे को, हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं और हमें हमारी इन्वेंटरी वो म्यूचुअल फंड की रखनी है, तो जब हम यूनिट्स क्रिएट करते हैं, प्लीज ध्यान रखिए जब आप लिखते हो म्यूचुअल फंड यूनिट, अगर आप यूनिट्स क्रिएट करते हो तो उसके डेसिमल प्लेसेस याद रखने हैं, क्योंकि टैली में एक बार यूनिट्स क्रिएट हो गए को आप चेंज नहीं कर सकते हो डेसिमल प्लेसेस को। यहाँ पे मैंने ऑल्ट सी प्रेस किया है, बॉल पेन तो फ्रैक्शन में नहीं जा सकती है, हम लोग लिखेंगे पीसीस, फॉर्मल नेम इज पीसीस, स्पेलिंग गलत हो सकता है मेरा इंग्लिश, पीसीस, हे एनीवन हेल्प मी, पीसीस यही होगा क्या, यहाँ से मिलेगा पी आई, हाँ मैं बोला ना मेरा इंग्लिश गलत है, मुझे पता है भाई, हाँ मुझे चलता, अभी इंग्लिश मीडियम से नहीं है ना पुन, तो ये लफड़े होते ही है, बट ठीक है। One must know where I stand. That is important. मैं हमेशा वही है, मुझे पता रहेगा मैं कहाँ खड़ा हूँ ना, तो मैं आगे जाने के लिए मेहनत करूंगा ना, जब पता ही नहीं मैं कहाँ हूँ तो मैं क्या आगे जाऊंगी लाइफ में। सो नंबर ऑफ डेसिबल पीसेस, ऑब्वियसली पीसेस है, बॉल पेन है तो जीरो रहेंगे,
बट मैंने आपको एक आइडिया दिया कि अगर आप एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट खुद की पर्सनल बुक्स भी टैली में लिखते हो, आपको म्यूचुअल फंड यूनिट का सिंबल यूनिट लिखोगे, फॉर्मल नेम यूनिट लिखोगे, उसके बाद आप नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस 3 या 4 जैसे आपका स्टेटमेंट आता है वो हिसाब से प्लीज डाल देना, ताकि आपकी अकाउंटिंग एंट्री प्रॉपर हो सके। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पे क्रिएट किया। जीएसटी एप्लीकेबल? यस, क्योंकि हमने सीजीएसटी में परसेंटेज डिफाइन नहीं किए थे, क्योंकि हम आइटम लेवल पे उसको ट्रैक करना चाहेंगे। तो हम यहाँ पे करें, और यहाँ पे अगर डिस्क्रिप्शन कुछ होगा, उसका एचएसएन कोड होगा, जो भी होगा वो मुझे पता नहीं है, बट 5663 कुछ भी रहेगा अगर आप डालते हो यहाँ पे, तो वो टैली जब GSTR 3 भी जनरेट करोगे, आइडियली इट शुड पिकअप। यहाँ पे आपको डिफाइन करना है दिस इज अ टैक्सेबल प्रोडक्ट, रिवर्स चार्ज वो सब फंडा परसेंट लेके चलते हैं, और ये गुड्स हो गया। यहाँ पे देखो ये कॉस्टिंग मेथड है ना, उसको आप फीफो कर दो, फीफो एवरेज कॉस्ट नहीं, जनरली हम 3CD में लिखते हैं फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, तो आपको यहाँ पे कॉस्ट जब क्रिएट करते हो इन्वेंटरी प्लीज पुट फीफो। सो क्या होगा, जब आपको स्टॉक वैल्यूएशन मेथड यूज करनी है एट द ईयर एंड, तब ये यहाँ से पिकअप करेगा। अगर आपका एवरेज रहेगा तो वो 4 बिल या 10 बिल जो साल में आए होंगे उसका टोटल करेगा एवरेज निकालेगी। क्वांटिटी, और वो एवरेज निकाल के करेगा। इसीलिए सब लोग जब भी बुमा बुम करते हैं कि हमारा वो वैल्यूएशन ये प्रॉब्लम है, क्योंकि आपने जब एंट्री की कॉस्टिंग मेथड फीफो सिलेक्ट नहीं किया था, दैट इज वाई बोल रहा है रिजल्ट कम्स नॉट प्रॉपर द वे यू वॉन्ट एक्चुअली। सो दैट इज वॉट, सो आई जस्ट कंट्रोल ए करके मैं उसको सेव कर रही हूँ। तो ये मेरा बॉल पेन बन गया, उस पर आपका राइटिंग पेड, चलो राइटिंग पैड लेते हैं और हम इसको नंबर्स में डालते हैं, राइट, नंबर्स, फॉर्मल नेम नंबर्स, नंबर्स और नंबर्स, इसमें राइटिंग पैड भी फ्रैक्शन में नहीं है इसलिए 0 रखती हूँ, राइट। तो आप जो भी करते हो सोच के करो, व्हाई आई एम रिपीटिंग एवरी टाइम कुछ भी बोल बोल के तुम्हारे दिमाग में वो सज्जड़ बैसी जो जो है कि सोचना है जब भी कोई एक्शन लेते हो। और ये हम 12% कर नहीं, हमने 5% बोला था क्विक किसी आइटम को, राइट, सो दैट वो कैलकुलेशन के टाइम पे हमको इजी पड़े। ये हो गया गुड्स, और यहाँ पे आपको करना है फीफो, और इसके बाद हम कंट्रोल ए करके सेव करते हैं। दो प्रोडक्ट हमने बना लिए हैं, तो लेट्स परचेज समथिंग नाउ। सो अकाउंटिंग वाउचर्स में जाएंगे, वहां पे हमारा F9 परचेज, देखो यहाँ पे परचेस में एक्सपेंस वाउचर जीएसटी मॉड्यूल में दिख रहा है और परचेस भी दिख रहा है। तो जैसे मैंने जीएसटी इनवॉइस सेल्स में बनाया था, हम परचेस में भी जीएसटी परचेस करके भी बना सकते हैं, बट अभी तो सब परचेस वैसे भी जीएसटी लग के आते हैं, तो मैंने अलग से करने का कोई वो सोचा नहीं है। हाँ, अब आप फंडामेंटली देखो, यहाँ जो पुरानी कंपनी का करंट पीरियड देखो 1920 है, तो हमें जाके ऑल्ट F2 करना पड़ेगा 1/4/20 से 31 मार्च 2021। वो क्या हुआ, वाउचर में मैंने डेट देखा 31 मार्च, तो इमीडिएटली क्लिक हुआ कि मेन पेज पे ये, तो ये सब आपको पता चलना चाहिए। देखो कि यहाँ पे करंट पीरियड आता है, यहाँ पे रिलीज हमेशा अपडेटेड होनी चाहिए, यहाँ पे हमारा सीरियल नंबर रहता है, यहाँ पे हमारी TSS एक्सपायरी रहती है, ये सब चीजें आपको समझ में आनी चाहिए। ये और वेन एवर यू आर वर्किंग विद टैली ये देखते रहिए। और ये लास्ट में ना ये हेल्प बटन है, ये हेल्प बटन क्या होता है, वो आपको डायरेक्ट वेबसाइट पे लेके जाता है, और जो मॉड्यूल में आप खड़े हो ना वहां का वही फीचर पे आपको लेके पार्क करता है। सो डोंट फील अफ्रेड वेन एवर यू गेट स्टक, आप जब टैली पे काम कर रहे हो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, मतलब वही पर्टिकुलर फीचर पे जाके करना है। सो अकाउंटिंग फीचर्स में गए, अब आप देखो यहाँ 1 अप्रैल 20 आ गई है। आइडियली इट शुड नॉट अलाउ मी टू डू द एंट्री, क्योंकि मेरी कंपनी बिगिन फ्रॉम 9th of July। क्या हम ट्राई करना चाहेंगे कि टैली अलर्ट देता है कि नहीं, लेट्स अंडरस्टैंड निकुंज, क्योंकि हमने बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम 9th जुलाई लिखा था व्हाइल क्रिएटिंग द कंपनी, डू यू रिमेम्बर, याद रखना यस सर। पड़ेगा ना। अब क्रेडिटर 1 लिखा है, आपने किसी ने नोट किया वो पर्टिकुलर्स पे खड़ा था, तो यहाँ पे आइटम इनवॉइस पे जाएंगे अब हम लोग, क्योंकि क्रेडिटर 1 है वो तो आइटम सप्लाई कर रहा है हमें, राइट, तो वो परचेस 12% नेम ऑफ द आइटम क्या था वो अपना 12%, 12 और 5 खुला है, 18% नहीं खुला मैंने, देखो नो नो मैम, 18 नहीं खुले। खुला ना, सो ऑल्ट सी कर सकते हैं परचेस, बट दिस इज ऑल्सो क्रिएटिंग है वो, क्यों मालूम है,
अपने को यहाँ पे जीएसटी परचेज ही खोलना चाहिए, क्योंकि अगर मैं आइटम से ट्रैक करता हूँ, सुनो मेरी बात, शुड नॉट हैव परसेंटेज डिफाइंड, नहीं तो वो तुम्हें एम्बिग्युटी देगा. सो दिस इज जीएसटी परचेज अकाउंट क्रिएट कर दो बस. अब आप डालो बॉल पेन और यहाँ पे उसकी साइज या जो भी डालना है, या मेक डालना है, रेनॉल्ड है, जो भी है, तो डिस्क्रिप्शन आपको हेल्प करता है, जो भी डालना है एडिशनल. तो जैसे हम सीए हैं तो हमें हमारे में, अगर हम पर्टिकुलर्स में डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं फीस फॉर जीएसटी, मतलब 3B फॉर द मंथ ऑफ अप्रैल मई, वट एवर यू वॉन्ट टू पुट इन की इन देयर. से 100 हम लेते हैं और 50 रुपीज भी एक बार लेते हैं, 5,000 आ गया हमारा. उसके बाद हम राइटिंग पेड लेते हैं. दिस इज अ सैम्पल, जस्ट आई एम ट्राइंग टू गिव यू. 100 पेज वाला है या 200 पेज वाला है, वैसे कुछ भी आप डिफाइन कर सकते हो. सो ये हो गया आपका. यहाँ पे आप डालोगे, हम इनपुट सीजीएसटी लेंगे, राइट? कुछ आया? ये तो नहीं चले, ये नहीं चले. आई नॉट चले. मुझे तो वो सेव करने दिया कि नहीं, वो 9 जुलाई वाला, वो कंसेप्ट अभी भी खड़ा है मेरा. क्या था हमारा पास? पेन था और हमने लिखा था रेनोल्ड. यहाँ पे हमने डाला था 50, 55,000. वाई आई एम डूइंग दिस? बिकॉज टैली हैज टू ब्रिंग दैट जीएसटी फिगर. मुझे नहीं डालना है. अगर मुझे टैली में काम करके क्या मतलब? आर यू गेटिंग मी? इट शुड बी ऑटो कमिंग, वी डोंट नीड टू राइट दैट. वो प्रॉपर डेफिनेशन नहीं करेगी तो ये प्रॉब्लम आ सकता है. डिफिनेशन में वांदे छे नथी आवता छे. इनपुट सीजीएसटी में जाना पड़ेगा मैम। डेट कैन नॉट बी बिलो, वो तो चलो लिख के आ गया. कंपनी तुम्हारी 9 जुलाई को स्टार्ट हुए. समझा आपको? क्या समझा निकुंज? कैसे आया मैडम? 1 अप्रैल को आपकी कंपनी अस्तित्व में नहीं थी, तो वो सीजीएसटी लेके नहीं आ रहा था. मैंने जैसे ही यहाँ पे वाउचर डेट चेंज की 9 जुलाई, वो लेके आ गया. आपको समझ में आया? यस मैडम। आर यू विथ मी? यस यस। ओके. हाँ बस आई कांट चार्ज तो. जीएसटी हाँ, इनपुट एज ए एसजीएसटी. फैमिली। हाँ तो अब वो खुद लेके आया. अब मुझे तो डाउट है कि ये सब सही है कि नहीं, तो मुझे कैसे समझेगा? तो यहाँ पे देखो, राइट साइड में बट टैक्स मैडम एनालिसिस रहता है, मैडम देयर इज अ कैच उस इन दिस। पे बोलो ना मुझे क्या कैच है. ऐसे कुछ याद आ रहा है, देयर इज अ प्रोविजन जिसमें ऐसा है कि जिस मंथ में मैंने रजिस्ट्रेशन लिया उस मंथ का सेटअप मैं आवाज कम आ अपडेट रही है, कर थोड़ा सकता। जोर से बोल निकुंज, जोर से बोल, आवाज बहुत कम आ रही है अभी क्लियर है मैडम? ठीक निकुंज. नहीं, जोर से है बोल, मैडम, आप आवाज स्लो आ रही है. कंटिन्यू कीजिए, मैं बाद में पूछता हूँ। अच्छा, अरे अरे अरे, मेरा माइक्रोफोन स्लो पे था, अभी बोल अच्छा मैडम, ऐसा है बोल ना कि निकुंज. मुझे हाँ ऐसा बोल. एक प्रोविजन याद आ रहा है जिसमें मैंने रजिस्ट्रेशन लेट्स से इस मंथ में लिया है ना, तो इस मंथ के जो परचेजेस है बिफोर द डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन वो अगर मेरे स्टॉक में है तो मैं वो सेट ऑफ को ले सकता हूँ। तो इस केस में कुछ है क्या प्रोविजन? अब जैसे मेरा 9th आप बोल रही है रजिस्ट्रेशन डेट है, बट नहीं, आई ये तो वुड लाइक कंपनी समबडी टू स्टार्टिंग नौ जस्ट, जुलाई को हुई है ना. सुन कंपनी सुन स्टार्ट सुन हुई है। सुन, ओके ओके मैंने बुक, मैंने क्या लिखा है? बुक्स बिगिनिंग, मतलब मेरी कंपनी में गया बैंक में खाता 9 जुलाई को खुला है. ओके जीएसटी ओके ओके रजिस्ट्रेशन 9 जुलाई से जरूरी नहीं है ना, वो तो मैं अप्लाई विद इन ओके 30 डेज कर ही सकता हूँ ना, राइट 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 मेरा दैट्स व्हाट। लॉजिक में. ठीक है ठीक है हाँ, ओके, मेरी और बुक्स ही वो तो स्टार्ट मिलता ही मेरे है नौ को वो. थी। ओके ठीक हाँ मैं, हाँ तो आपने जो क्वेश्चन पूछा ना, है ठीक उसका है, आंसर गॉट इट ये गॉट इट है गॉट इट। कि वो सही क्वेश्चन था आपका. हाँ कि तब तक जनरली वो लोग जीएसटी ऑफिसर, अगर आपका जो एप्लीकेशन समझो मैंने 10 जुलाई को फाइल की एंड वो प्रोसेस करके 15 जुलाई को सर्टिफिकेट इश्यू करता है, तो सर्टिफिकेट में वो लिखता है कि 10 जुलाई, तो एक ही नौ करेक्ट तारीख का मेरा यूआरडी गिना जाएगा. अगर करेक्ट तो करेक्ट
क्या होता है कि 2A सामने वाला चढ़ाता है आफ्टर द मंथ, तो बाय दैट टाइम योर नंबर वाज देयर, तो वो फिर वो नंबर डाल के अगर चढ़ा दिया पोर्टल में, वो एक दिन का जो इश्यू है वो वेदर हमको स्टॉक करके मिलेगा कि नहीं, वो जो बोला आपने वो पॉइंट हमें देखना पड़ेगा. आप आर यू गेटिंग मी? सेट ऑफ के लिए दैट विल बी देन ट्रांसजेक्ट है ना, वो भरना पड़े आपको कि वो एक दिन का आप सामने वाले ने चढ़ा दिया बट उस तारीख को अपनी सर्टिफिकेट ही नहीं था आपका, 10 जून सर्टिफिकेट आया. हम भटक नहीं, भटकेंगे नहीं, वापस टैली पे आ जाते हैं. अभी अब देख लीजिए बॉल पेन, हाँ बॉल पेन में देखो क्या था, 5000 पे 18% के हिसाब से वो 9% ले लिया जीएसटी, और ये मैंने जरा 1000 की जगह पे 1,00,000 रुपया डाल दिया तो 2,500 अपना आ गया यहाँ पे, ठीक है ना. सो ऐसा चेक कर सकते हैं, और यहाँ पे अगर ईवे बिल डालना है वो इन्फॉर्मेशन सब कर सकते हैं. तो ये एक कनेक्टर लिया, ये हमें महाराष्ट्र का था करके करना था, बराबर ना. आउट ऑफ महाराष्ट्र भी करना पड़ेगा. Yes. Let's do out of Maharashtra साथ साथ में, एक एक पैटर्न से जाते हैं ना, तो कुछ मिस आउट नहीं हो जाए, मैं वो चाहती हूँ. So let's go to number 2. यहाँ देखो अपना आ गया भी लिख जाता, ओके. उसके बाद हमारा जीएसटी परचेस भी जाना पड़ेगा. देखो अभी उसने फर्स्ट बिल में पूछा नहीं था मुझे, यहाँ पूछा है तो कर सकती हूँ, राइट. वही हम लोग खरीदते समझो उनसे बॉल पेन, क्योंकि हमें और कुछ सस्ता मिल रहा है, से 1000 with 100 और 1 lakh का मैंने ले लिया. फिर मैं यहाँ पे जाके देखो इनपुट करूंगी जीएसटी, वो टैली आगे ही नहीं जाएगा, लिख के ले वो, मतलब वो फिगर लेगा ही नहीं. अगर मैं उसको बैकस्पेस करके इनपुट IGST डालना चाहूंगी, एंटर करूंगी, तो उससे फिगर लेना चाहिए ना मेरे लिए. मेरे लिए वो लेके नहीं आएगा तब तक मैं आगे जा नहीं सकती हूँ. टैक्स अमाउंट डज नॉट मैच द वैल्यू कैलकुलेटेड फॉर द सेट रेट, वेरीफाई इंटीग्रेटेड टैक्स अमाउंट इन ऑल टेट टैक्सेबिलिटी. बोल रहा है वो, क्योंकि हमारा क्रेडिटर नंबर 2 गुजरात से आ रहा है, इंटरस्टेट परचेज भी हमने डिफाइन कर दिया है. मास्टर कॉन्फ़िगरेशन परफेक्ट रहेगा नहीं तो कोई भी गड़बड़ होनी नहीं चाहिए, और मेरा एक ही पंडा है कि उसको जब भी लेना है वो खुद लेके आएगा, मुझे कोई भी फिगर हाथ नहीं डालना है. अगर मुझे हाथ से डालना पड़ेगा दैट मीन्स देयर इज अ प्रॉब्लम. आर यू गेटिंग मी? क्या क्या एम्बिग्यूटी हो सकती है? एनीवन चैलेंज फ्रॉम द ऑडियंस? क्या गलती की होगी मैंने? गलती है वो तो पक्का है. क्योंकि फंडामेंटल वैल्यू का जो जो भी मैं बता रहा हूँ ना, इट हैज टू कम फ्रॉम दी. हाँ सर बोलो. या मैम प्लीज चेक द इनपुट IGST मास्टर. कुछ नहीं, मैंने जाके क्या किया मालूम, मैंने परचेस टैक्सेबल कर दिया, वो 9000 लेके आ गया. ओके सुना क्या किया मैंने, व्हाट द थिंग, यहाँ पे जाके ये परचेस टैक्सेबल किया मैंने, कुछ सिलेक्ट गलत किया होगा. इंटरेस्ट रेट परचेस टैक्सेबल जब मैंने किया ना, ओके यहाँ पे, बट एक्चुअली वो इंटरेस्ट रेट है आपको. या मैम दैट वाज दैट इज व्हाट आई एम सेइंग, जस्ट चेक द इनपुट IGST. तो मैं खाली चीज एक्सेबल डाला और वो 9000 लेके आया, तो वो गलत ही आ रहा है ना. आप समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? गलती है कहीं ना कहीं जो पकड़ में नहीं आ रही है मैडम. वेल क्रिएटिंग द लेजर इंस्टेड ऑफ IGST यू सेलेक्टेड CGST इन द इनपुट इन द मास्टर. यस अच्छा चलो अकाउंट लेजर अल्टर इनपुट IGST में चले जाते हैं. हाँ सो सब लोग जाग रहे हैं, तो तभी किसी That's so fantastic. So, अभी वापस से करते हैं एंट्री.
मुझे मतलब दिस इंटरेक्शन पीपल आर कनेक्टेड एंड डन, वैसे मेरी गलती थी तो ठीक है चलता है ना, क्रेडिटेड टू, चलो सेव करते हैं परचेज लेजर जीएसटी. हां क्या यू कैन कवर दिस मैडम, यू कैन ऑलवेज एंड दिस विद द आई वाज टेस्टिंग बोल के. इसीलिए तो मैं एंजॉय कर रही हूँ कि मुझे ना आई एम फीलिंग हैप्पी कि पीपल आर रियली कनेक्ट एंड लर्निंग. अभी देखो मैं इनपुट आईजीएसटी पे जाके क्लिक करती हूँ, मैंने अभी इंटरेस्टेड परचेज लिया ना, वो 900 रुपए क्यों आप जा रहे थे, 900 रुपए आएगा ना भाई, चलो फिगर चेंज हो गया इटली बार. आर यू विथ मी? सुनो सुनो सुनो, मैंने मुझे वही करना था. देखो मतलब दो मिस्टेक, देखो ये एक निकुंज कवर करने की बात तो छोड़ो, लर्निंग कर्व इसमें से हम लोग क्या सीखे कि जीएसटी जो उन्होंने बराबर नोट किया था कि इनपुट आईजीएसटी क्रिएट करने के टाइम पे आपने सीजीएसटी लिखा था, तो टैली को क्या समझा कि जब आप इंटरेस्टेड परचेज टैक्सेबल लिखोगे तो भी उसको उसके साथ कुछ लेना देना है नहीं, क्योंकि आपने उसको क्रिएट लेजर को ही क्रिएट किया है सीजीएसटी में. अच्छा अब यहाँ पे मैं जब जीएसटी परचेज कर रही हूँ तो वो इंटरेस्टेड परचेज ही है क्योंकि वो क्रेडिटर मेरा गुजरात का है, तो मेरा टैक्स क्लासिफिकेशन सही होना चाहिए. सो हर जगह से आपको खुद को चेक करना है, जब आप डिफाइन करते हो डेफिनेशन के टाइम पे अगर प्रॉपर है ना तो बाद में तो वो ऑटोमेटिक आएगा. मैंने फिगर हाथ से नहीं डाला, सी माय कंसर्न इज टू टीच यू इज दिस कि इनपुट जब मैं पंच करती हूँ ना ये फिगर अपने आप आना चाहिए. क्यों? वी डोंट वॉन्ट अवर स्टाफ टू डू एनी अदर मिस्टेक्स, रादर देन बेटर वी क्रिएट मास्टर properly, you know. So my purpose is served कि अगर मैं यहाँ जाके देखो आपके लिए 1000 into 1000 for example, वो मैं आप 18000 लेके आ जाए, 1 लाख पे 18% 18000. This was our target. Are we on the same page? ठीक है. So let's save this voucher. तो ये हो गया हमारा purchase. तो पूरी exercise से हमने क्या सीखा कि while creating the master attentive रहना है, while doing the entry आपको ध्यान रखना है, और बाकी का तो टैली खुद टेक केयर कर लेता है. वो उसने अलर्ट भी भेजा कि आप कुछ गलत कर रहे हो, कुछ गलत कर रहे हो, देयर इज अ प्रॉब्लम, तो हम उसको बाईपास करेंगे तो फिर हमारा रिपोर्ट प्रॉपर नहीं आएगा. परचेज हो गया. लेट्स अंडरस्टैंड के सर्विस इंडस्ट्री में अभी है ना गुड्स में निकल गया एडवांस वाला ना, तो क्या मैं सर्विस का लेजर क्रिएट करके बताऊं या गुड्स में टेम्पररी बताऊं आपको, व्हाट इज योर सजेशन? एडवांस वाला रिसीट जो होता है ना, जो मैंने बताया था आपको कि यहाँ पे जब F6 करते हो आप रिसीट करते हो, और यहाँ पे देखो नेचर ऑफ रिसीट करके भी है, तो आप एडवांस रिसीट वाली में आप ऐसे एडवांस रिसीट करके करोगे ना तो वो पूछेगा फिर आपको कि किसके सामने है, वो खुद आपको ऐसे सिलेक्ट करके देता है. अब हम थोड़ा सेल्स कर ले, क्या करें, क्या करना है, सेल्स फर्स्ट सेल्स अभी तक किया नहीं, परचेज खरीदी की है तो सेल्स करना है मुझे, और सेल्स में मैंने सिर्फ एक ही डेटा बनाया था, एक आउट ऑफ महाराष्ट्र भी बनाना पड़ेगा, वो हम डायरेक्ट एंट्री में क्रिएट करेंगे. लेट्स गो टू एफएट सेल्स. यहाँ पे हमने जीएसटी इनवॉइस क्रिएट किया है हमारे लिए, वो मैंने देखो आपको प्रीफिक्स और सफिक्स दिखाया था, वो खुद लेके आ गया अपने लिए बाइंडर स्टडी सर्कल और ये जो भी था ना हमारा. सो नाउ लेट्स गो टू महाराष्ट्र डेटर्स एंड कंट्रोल ए. यहाँ पे देखो दोनों जगह पे सेम ही है क्योंकि मैंने सेम डाल के रखा है, सेल्स जीएसटी 18%. सो दिस इज ऑल्सो नॉट अ राइट वे ऑफ प्रिपेयरिंग, क्योंकि देखो अगर हम ऊपर सिलेक्ट करते हैं ना, मैंने इसीलिए वो दोनों क्रिएट करने के पीछे की वजह ये थी कि यहाँ पे अगर जब हम क्रिएशन करते हैं ये सेल्स जीएसटी, अब आपके एक आइटम है बोल से 10 and 100 एंड दूसरी आइटम है राइटिंग पेड, तो वो अगर आपने सेल्स 18 में ही डाल रहे हो नीचे परसेंटेज तो वो टैली खुद गिन के लेके आ जाएगा, बट वो पोस्टिंग विल बी डन इन द रॉन्ग हेड, वो गिन के लेके आ जाएगा, आप समझो बात, उसको वहां पे कोई इश्यू नहीं है क्योंकि यहाँ पे वो आइटम पे से जीएसटी पकड़ रहा है.
9% or 5%. Are we getting? But categorically, what I'm doing is applying to the wrong head of account. So, इसके लिए आपको जीएसटी सेल्स है. आर वी गेटिंग? ठीक है ना? हैप्पी? ये मेरा महाराष्ट्र सेल्स हो गया. अब इसके बाद मेरा नंबर टू, दो नंबर का सेल है. पहले क्या था, मैं किसी को कुछ और एक में बताती हूँ. नंबर्स सब लोगों की क्वेरी आती है कि हम सेल्स इनवॉइस फिर कोई बीच में से कोई एक डिलीट करता है तो पूरा नंबर्स चेंज हो जाता है. वो भी मैं आपको एक दो बिल बना के बताती हूँ हाउ यू हैव टू हैंडल दैट टाइप ऑफ प्रॉब्लम. सो लेट्स हैव न्यू पार्टी क्रिएटेड डायरेक्टली फ्रॉम हियर. ऑल्ट सी दिल्ली सेल डेटर्स. ठीक है, इट विल बी सन्ड्री डेटर्स. Then there is a maintain bill by bill and hover will be Delhi. ठीक है ना, regular है वो सब, बाकी take care करेगा. तो यहाँ पे ये हो गया दिल्ली में supply हो रही है, ये GST sales हो गया. Classification nature should be, अगर even if I write sales taxable, वो interstate में in GST या three bill ले लेगा. That is what I believe and I trust. नेगेटिव देखो, नेगेटिव स्टॉक है तो तुरंत आ गया 810. सो मेरे पास खाली 100 ही है बेचने के लिए, मैं 100 बेच देता हूँ और मुझे 200 में बेचना है फॉर एग्जांपल. और मेरे पास राइटिंग पेड भी है तो वो भी मैं अगर 20 क्वांटिटी बेचती हूँ, नो मुझे आउटपुट क्या चाहिए अभी, आईजीएसटी. अभी आप लोग बोलते हो कि मैडम ये तो बच्चे लोग को बताना पड़ेगा कि आईजीएसटी सिलेक्ट करो. फिर से वही स्टोरी है क्या? आप बोलोगे कि हमें उनको बताना पड़ेगा. आपने देखा मैंने अभी वापस जाके चेंज किया उसको इंटरस्टेट टैक्स सेल्स, और वो फिर वो लेके आया आईजीएसटी. आर वी गेटिंग कंफ्यूज और आर वी गेटिंग क्लियर? निकुंज, निकुंज खोई गयो? हेलो, जीएसटी सेल्स इंटरस्टेट सेल्स टैक्सेबल कहाँ चला गया निकुंज? पानी पी रहा है? मनमीत जी का कॉल आया हुआ है तो उनसे एक बार कोऑर्डिनेट करके देखता हूँ. हाँ ले लीजिए, बाद में 5-10 मिनट में ले लेते हैं. उनको भी बात कर रहा हूँ, वही बात कर रहा हूँ. पंकज जी, इन द मीनवाइल यू कैन जस्ट कीप ऑन रिस्पोंडिंग. मैडम का कुछ भी इनपुट्स रहेगा तो पंकज जी. हु इज देयर? पंकज, ओके फाइन. या श्योर. ये हो गया, दो बिल मैंने बना दिया. अभी इतना करने के बाद डी ओ जी और थ्री देखते हैं हमारी ट्रांजैक्शंस क्या रंग लाई है. पंकज यू मे कीप. हाँ पंकज, खाली रिस्पॉन्ड के टाइम पे खाली अनम्यूट कीजिए, बैकग्राउंड नॉइज अवॉइड रहेगा उससे. सेल्स टैक्सेबल करो वो वहां से हट जाएगा. जीएसटी सेल्स इंटरस्टेट सेल्स रखो, वो फिगर लेके आ जाएगा. फिर भी उसको पंगा क्यों है? यहाँ पे भी मैंने आईजीएसटी करने की जगह पे कुछ और सिलेक्ट किया था क्या? Conflicting natures of transaction in the voucher. क्या कॉन्फ्लिक्ट है?
क्या कॉन्फ्लिक्ट है इसमें? एनीवन, उसको किस चीज से परेशानी हो रही है? दिल्ली डेटर्स कंसाइन ही बराबर है, उसमें उसमें कोई इश्यू नहीं है। जीएसटी सेल्स में उसको कोई इश्यू नहीं है। और हमारा पीसीस और नंबर्स तो होता ही है, ऐसा थोड़ी ना है कि सेम टाइप को आइटम यू विल गेट देयर। आर वी गेटिंग? क्या पंगा था? पंकज कहाँ चला गया? अभी कोई तो रिस्पोंड करते रहना पड़ेगा। मेरा no, मेरा ये it. क्या था? क्योंकि हम जब ट्रांजैक्शन स्टार्ट करते हैं ना, तभी उसके बीच बीच में मैंने उसको चेंज किया था, सेल्स टैक्सेबल टू इंटरेस्ट रेट सेल्स टैक्सेबल। इसके लिए उसको समझ में नहीं आ रहा था। तो शुरू से ही सेल्स जब आप करते हो तभी आपका डेफिनेशन प्रॉपर होना चाहिए, इंटरस्टेट सेल्स टैक्सेबल। और वो फिगर्स वो खुद ही लेके आना चाहिए, क्योंकि मुझे जब भी मैं डालती हूँ तो देन इट इज नॉट प्रॉपर कॉन्फिगरेशन इन टैली। और ये दो चीज हो गया। और मुझे अभी ये तो हमने 3B का जनरेट करके देख लिया, अब यहाँ पे और भी कुछ नीचे भी आपको दिख रहा है। लोकल सेल्स टैक्सेबल, इंटरस्टेट सेल्स टैक्सेबल। लेट्स गो टू अवर पीपीटी। नेक्स्ट आइटम इज अवर नॉर्मल सेल्स B2B भी हो गया अपना। एक्सपोर्ट वो हमें अभी ट्रांजैक्शंस करनी नहीं है, वो आपको आइडिया ही है। सेल्स पार्टी सेल्स डीम्ड एक्सपोर्ट, ये मैंने एडवांस रिसीट को बता दिया। हाँ, तो अभी एडवांस रिसीट का हम लायबिलिटी कैसे बढ़ाएंगे? लेकिन माय कंसर्न वाज नॉट दैट, इट विल डिस्प्ले अकाउंट महाराष्ट्र डेटर्स। ओके, एक जो चीज मुझे दिखानी थी, डिस्प्ले अकाउंट सेल्स रजिस्टर। अगर मेरा कुछ भी बाद में कैंसिल होता है, और हम लोग क्या करते हैं, डिलीट नहीं मारो, आइडियली यू शुड प्रेस यहाँ डिस्प्ले अकाउंट सेल्स रजिस्टर में जाके ऑल टेक्स करने का, तो वो ट्रांजैक्शंस वहीं पे रहेगी, फिर वो नंबर चेंज नहीं हो जाएगा। वैसे भी अभी जीएसटी में टैली में ऐसा रूल आ गया है कि एक बार वो नंबर जिस ट्रांजैक्शन का गया है ना, वो उसी को रहता है, उसके बाद वो चेंज नहीं होता है। मतलब क्रोनोलॉजिकल नेक्स्ट नंबर ही आता है वहां पे, DOG 3। डिटेल में जाएंगे तो आपको पूरा डिटेल यहाँ पे दिखेगा। व्हाट आई एम ट्राइंग टू फिगर आउट इज दैट व्हाई दैट इज नॉट कमिंग। स्टेट एडजस्टमेंट टैक्स ऑन एडवांस हमें जो भरना है ना 1,18,000, व्हाट इज इट? इज इंक्रीज ऑफ टैक्स लायबिलिटी। एडवांस रिसीट 4 एक्सपोर्ट और सेल्स सेल्स, ऐसा जरूरी थोड़ी ना एक्सपोर्ट, क्योंकि अभी वो ऑन अकाउंट ऑफ एडवांस रिसीट। हाँ, सो टैक्स ऑन एडवांस अकाउंट हमने बनाया था, दैट डेबिटेड by 18,000, output CGST 9%, ये हमें हाथ से की इन करना पड़ता है। देयर इज नो नीड टू हैव अ बिल बाय बिल, नहीं तो आदमी पागल हो जावे। आउटपुट सीजीएसटी में वो सब रखने की जरूरत नहीं है।
output SGST 9000. यहाँ पे ये क्या हमसे मांग रहा है, ये किससे आया था? जीएसटी डिटेल्स, महाराष्ट्र डिटेल्स, पार्टी टाइप अभी नॉट एप्लीकेबल. ठीक है, मैंने स्टेट एडजस्टमेंट जो जीएसटीआर 3B का पोर्टल में राइट साइड में दिखता था उसको एक्सेप्ट किया, वहां से दिस मेन्यू में मैं आई थी. ये आपका हो गया एडलेस. अब हमारा वो जो लोअर वाला फिर टीडीएस काटने वाला, वो दोनों एग्जाम्पल मुझे लेना है. 633 हो गया ना, तो फटाफट परचेस लोअर आरसीएम, लेट्स बुक दैट आरसीएम. आप परचेस के मॉड्यूल के थ्रू भी जा सकते हो. लोअर वन F12 configuration. Further function F12. यहां पे देखो, allow expense fixed asset for voucher accounting allocation. Yes. F12 में दूसरी बार F12 प्रेस करने के बाद हमें वो मॉड्यूल स्टार्ट होता है. अकाउंटिंग इनवॉइस. अब ये क्या है, लीगल फीस आरसीएम से 1 लाख का हमें उन्होंने बिल रेज किया है. अब ये क्या है, परचेज अंडर अनरजिस्टर्ड टैक्सेबल, राइट? यहाँ पे टीडीएस डिफाइन नहीं था, लोअर फीस भी देखो थ्रेशोल्ड से ज्यादा है, 30,000 से ज्यादा है, तो हमें यहाँ पे लेट्स मेक इट एप्लीकेबल एंड इट विल बी अ प्रोफेशनल फी. कंट्रोल एंटर, लोअर वन इज महाराष्ट्र, सब कुछ मैंने बना के रखा है. Accounting vouchers, we are in expense voucher, say number one, party account number one, where one, legal fees, RCM 1 lakh, purchase from unregistered dealer taxable, TDS on professional, TDS on professional fees. जिस खाते में हमें टीडीएस डालना है वो तो चाहिए ना हमको, टीडीएस वो बेचारा कहाँ लेके जाएगा, वो भी तो उसके लिए क्वेश्चन मार्क हो जाता है. मैंने कुछ नहीं किया है, -7,500 टैली खुद लेके आया. आई एम नॉट टाइप्ड, वो ही मुझे बताना था. और यहाँ पे प्लीज एंटर एंटर करते जाइए, वो टैली खुद ट्रैकिंग करता है. देखो 1 lakh -7,000, वो TDS रिटर्न अगर आपको टैली के थ्रू करना है ना, टैली एंटर एंटर करते जाए, डोंट इंटरप्ट द प्रोसेस, यू नो. तो वो खुद ले आया है हमारे लिए. मुझे ये देखना था कि जब मैं यहाँ पे जाता हूँ ना, मेरा एक कंसर्न था, मुझे एडवांस रिसीट भी उसे दिखाया नहीं. आइडियली ना टैली शोज यू कि ये आपका है करके, इसमें भी उसने प्रॉब्लम ही डाला है. ट्रायंगुलर रिपोर्ट में वो खुद ही लेके आ गया ना, वो आरसीएम में जाना चाहिए एक्चुअली, परचेस टैक्सेबल में नहीं जाना चाहिए. इधर आरसीएम वर्ड यूज किया है, कैन एनीवन लुक फॉर मी, नहीं है ना. एक्चुअली परचेस फ्रॉम अनरजिस्टर्ड डीलर टैक्सेबल लिखा है ना, वो आरसीएम वाला उसको दिखना चाहिए बेसिकली.
वो यहाँ पे आरसीएम, आपको खुद को आरसीएम करना है ना, ऐसा ही टेली में खुद लिख के आता है यहाँ पे नीचे कि दिस आइटम इज एलिजिबल फॉर व्हाट यू कॉल आरसीएम, यानी देयर इज सम थिंग व्हिच इज नॉट प्रॉपरली कॉन्फिगर्ड. अभी भी मुझे प्रॉब्लम है इसके अंदर, नहीं तो दिखता है कि आपको ये यहाँ पे भरना है करके. मैंने लीगल फीस आरसीएम एक्चुअली, हाँ तो मैंने आरसीएम लिख के रखा था ना, कंट्रोल एंटर यहाँ पे जाके यस करके. हाँ तो यहाँ पे रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल लिखा ही है ना, कि उसको वो खुद ही लेके आना चाहिए वहां पे डोजी में. मतलब जब हम 3B में जाते हैं ना, द टैली इटसेल्फ शोज यू थ्रोज द दैट यू नीड टू पे द आरसीए. नहीं तो फायदा क्या ना, अगर हम इंटीग्रेट कर रहे हैं जब टैली में, कि आपका रिवर्स चार्ज सप्लाई दे करके, और वहां पे जाके आप जब आप एंटर करोगे ना, वो खुद दिखाता है कि आपको 9-9 हज़ार भरना है. आर वी अंडरस्टैंडिंग मैंने क्या किया? हेलो एवरीवन, हम सिंक में हैं, पंकज जी, निकुंज जी, वो टैली का देखो. मैं जब भी डीओजी प्रेस करती हूँ ना, 3B में मैं जाती हूँ ना, यहाँ पे टैली खुद दिखाता है कि इनवर्ट सप्लाई रिवर्स सप्लाई ये है. फिर हमें यहाँ जाके स्टेट एडजस्टमेंट में जाके इंक्रीज ऑफ टैक्स लाइबिलिटी एंड इनपुट टैक्स क्रेडिट आप एक ही में कर सकते हो, बट जनरली पेमेंट के बाद आप लोग तो बेटर रहेगा, तो हम इंक्रीज ऑफ टैक्स लाइबिलिटी पहले डिफाइन करना है, अने परचेस फ्रॉम अनरजिस्टर्ड, परचेस अंडर रिवर्स चार्ज में जाएगा ये. डेबिट क्या हो जाएगा? टैक्स ऑन आरसीएम 18,000, क्रेडिट हो जाएगा आपका आउटपुट सीजीएसटी आरसीएम. यहाँ पे हम अलग अकाउंट ही ले रहे हैं ताकि हमारे लिए वो क्लैरिटी रहे, नॉर्मल आउटपुट सप्लाई के साथ वो मिक्स नहीं हो जाए. सो लाइबिलिटी क्रिएटेड, उसके बाद जब आप पेमेंट की एंट्री करते हो, व्हेन यू गो फॉर अ पेमेंट एंट्री, क्योंकि आप जब भी क्रिएट करते हो ये सब, उसका पेमेंट करना पड़ेगा आपको 18,000 का. सो F5 जब आप क्लिक करते हो, वहां पे वो पेमेंट भी है जीएसटी. यहाँ पे रिसिपेंट लाइबिलिटी, क्योंकि मैं भर रही हूँ, सो 9,000 जो भी पेमेंट किया वो वहां पे मेरे को अकाउंट 4 करना है. यहाँ पे यस करते हो तो वो कौन सी बैंक, कहाँ से पेमेंट किया, वो सब आपको वहाँ पे नेम ऑफ द बैंक, इवन चालान नंबर, सीपीएन नंबर, आप सब कुछ यहाँ पे डाल सकते हो जो साइट से जनरेट होता है आपका. और जब मैं आरसीएम लाइबिलिटी पे कर देती हूँ तो मेरा इनपुट के लिए वो एलिजिबल हो जाता है. सो देन आई विल गो टू जर्नल स्टेट एडजस्टमेंट. स्टेट एडजस्टमेंट राइट साइड पे विंडो में है. अब ये क्या है? इंक्रीज ऑफ इनपुट टैक्स क्रेडिट है, राइट? ड्यू टू व्हाट? परचेस अंडर रिवर्स चार्ज, बराबर ना? अब हम क्या करेंगे, इनपुट सीजीएसटी आरसीएम क्लेम कर लेंगे 9,000, इनपुट एसजीएसटी आरसीएम क्लेम कर लेंगे 9,000, एंड टैक्स ऑन आरसीएम जो हमने पहले क्रिएट किया था वो उसको जीरोइज कर देंगे.
So you are claiming back that RCM. So three entries whenever you do RCM, you have to park. ये जो एडवांस का था वो उन्होंने सामने एडजस्ट किया था, वो मैं अभी दिखा देती हूँ. एडवांस का मैंने जो किया वो मुझे वहां पे एक्चुअली एडवांस दिखना चाहिए था. नील रेटेड नॉन जीएसटी इनवर्ट सप्लाई ट्रांजैक्शन, हमने आरसीएम तक पहुंच गए ऑलरेडी. परचेस भी रिवर्सल ऑफ इनपुट टैक्स क्रेडिट, ये एक अभी बाकी है ना इनएलिजिबल क्रेडिट वाला, वो एक हम मारे. ये मैंने इंक्रीज ऑफ टैक्स, टैक्स ऑन रिवर्स चार्ज अपना हो गया, पेमेंट हमने कर लिया, रिसिपिएंट लायबिलिटी कर ली, इंक्रीज ऑफ इनपुट टैक्स क्रेडिट मैंने उसको रिवर्स चार्ज में जो हमने लिया था वो. तो सेम एंट्रीज, मतलब तीन एंट्री हमें हमेशा मारनी पड़ती है, बट देन योर रिपोर्ट विल बी प्रॉपरली जनरेटेड फ्रॉम द सिस्टम इटसेल्फ. हमारा एक ऑडिटर का बाकी था ना, लॉयर का तो आरसीएम था राइट. तो एक में अभी आपका ऑडिटर का हम ऑडिटर है और उनकी बुक्स में हम एंट्री अकाउंट करते हैं. आई सजेस्टेड प्लीज यूज F9 परचेज एक्सपेंस वाउचर जीएसटी से ऑडिट का बिल आया है. वो विजय बोलेगा कंपनी जस्ट स्टार्ट हुई 10 जुलाई को, वो फॉर्मेशन कंपनी फॉर्मेशन का बिल आया है ऐसा समझ के चलो फिर. और क्या बोलेगा, अभी अभी तो स्टार्ट हुआ है मेरा कंपनी मैडम, आप इतना जल्दी बिल मत भेजो. अभी देखो उसने 30 जुलाई एक्सेप्ट क्यों नहीं किया, क्योंकि मैंने यहाँ पे डेट चेंज नहीं किया. मेरे ध्यान में ही था कि आई वॉन्टेड टू शो यू कि दिस डेट, डेट ऑफ इनवॉइस कैन नॉट बी प्रायर टू द डेट ऑफ एंट्री, मतलब आफ्टर द डेट, मतलब बैक का हो सकता है. मतलब 5 जुलाई का मैं 15 जुलाई को एंट्री कर सकती हूँ. सप्लायर इनवॉइस डेटेड 5th जुलाई, आई कैन एंटर ऑन अ 15 जुलाई, बट व्हेन आई एम डूइंग एंट्री ऑन 15 जुलाई सप्लायर इनवॉइस कैन नॉट बी 6 आफ्टर 15, लाइक 16-17 का वो हम एंट्री नहीं कर सकते. सो अवर पार्टी नेम इज से ऑडिटर 1. पर्टिकुलर्स क्या है, समझो हमने लीगल प्रोफेशनल फीस बनाई थी. प्रोफेशनल फीस फॉर इंटरनल ऑडिट, चलो लिख सकते हो आप एक बार के लिए. फर्स्ट मंथ का प्रिलिमिनरी ऑडिट किया आपने, 50,000 विल बी योर फीस, परचेज टैक्सेबल, टीडीएस एंड प्रोफेशनल फीस 10,000. ये क्या 10,000 कटा, उसमें 7.5% कटना है ना. पैन नंबर नहीं डाला होगा, 20% काटा है ना उसने. आर वी गेटिंग, आर पीपल विथ मी और नॉट? यस मैम. हाँ बस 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 पूरा जागो, ये तो पता ही नहीं चलता कोई जाग नहीं रहे. और यहाँ पे मैंने सब तो डाला है फिर भी उसने 20% क्यों लिया बताओ. एनीवन? देखो ऑडिटर का देखो पैन नंबर भी डाला हुआ है ना. पार्टनरशिप फॉर्म है, इसके लिए रेट क्या होगा? रेट तो वो वहां से ही उठाएगा, उसका तो कोई थोड़ी ना अलग से कोई कैरेक्टरिस्टिक है. फॉर्म पे फॉर्म टीडीएस कितना है? 7.5% ही है उसको, उसके साथ क्या लेना देना है. आर वी गेटिंग एनीवन? चैलेंज, चलो भाई जागो. देखो यहाँ पे मैंने पार्टनरशिप फॉर्म लिखा है, यहाँ पे यस लिखा है, यहाँ पे हमने नंबर भी डाला है, फिर वो 20% क्यों काट के लेके आया? क्योंकि आइडियली 10,000 इज अ 1 लाख, मतलब 1 लाख का 10%, तो 50,000 का 20% काटा है ना उसने. और मुझे आपको ये भी दिखाना था कि अगर हम आउट सॉरी इनपुट सीजीएसटी लेते हैं ना, उसके ऊपर टैली काटेगा नहीं जीएसटी टीडीएस. मैंने फिगर हाथ से नहीं डाला है, आई मीन वो खुद लेके आया है टैली.
4,000 वो खुद लेके आया है, अभी मैं TDS ऑन प्रोफेशनल फीस करता हूँ. आर वी गेटिंग? 20% वो काट रहा है. पैन नंबर में कुछ भी प्रॉब्लम है, बट वो आपने देखा कि वो 50,000 रुपए काटा है, उसको जीएसटी पे नहीं काटना है, वो क्लियर है. टैली इज वेरी वेरी क्लियर कि मुझे उस पर नहीं काटना है. जब आप ये 3B बनाते हो ना, यहाँ से आप एक्सेल में एक्सपोर्ट कर सकते हो, एक्सपोर्ट रिटर्न, कंपनी जीएसटी इज इनवैलिड, करेक्ट द जीएसटीएन. अभी मुझे नहीं करना है, मेरे पास टाइम नहीं है. मुझे लगा ही था कि वो मुझे परेशान करेगा, इसलिए मैंने आपके लिए दूसरा वो सैंपल डेटा भी रखा है जिसपे बहुत सारी चीजें है करके. मैडम जस्ट अ मिनट, सॉरी टू इंटरप्ट, वी वेलकम आगे सर. यस यस मैडम, यस मैडम, ही इज हियर. तो मैं तब तक थोड़ा रेस्ट ले लूं 2 मिनट का. यस प्लीज, विल ही लाइक टू एड्रेस समथिंग? मनमीत सिंह जी, हेलो मनमीत सर, मनमीत सर, हेलो. आई गेस देयर इज सम ऑडियो इशू ऑन हिज एंड. हाँ हाँ, काय वांदो नाही. निकुंज, त्या सुधी तू काही पण सम, यू कैन टेक सम आयडियाज टू योर पार्टिसिपेंट्स. एनी क्वेरी हैज कम और व्हाट? हाँ यस यस मैडम, आई विल डिस्कस द क्वेरीज. मनमीत सर, व्हेनेवर यू आर ऑडियो इशू इज सॉर्टेड, यू कैन जस्ट स्पीक इन सर, वी वुड लव टू हियर फ्रॉम यू. अच्छा मैम, टिल दैट टाइम वी कैन टेक सम क्वेरीज. अच्छा, आई गॉट अ क्वेरी. या इफ आई हैव टू प्रोफेशनल फीस बिल्स, वन ऑन व्हिच जीएसटी लेविड बाय पार्टी एंड अनदर ऑन व्हिच नॉट लेविड, देन वेदर आई हैव टू क्रिएट टू प्रोफेशनल फीस लेजर्स, वन विद जीएसटी वन विदाउट जीएसटी? सी आइडियली प्रोफेशनल फीस टू लेजर वन आई क्रिएटेड ना. एक जो लीगल फीस है वो आरसीएम के साथ बनाया, और प्रोफेशनल फीस जो जीएसटी के साथ आता है उस बिल में. अगर जीएसटी लग के आ रहा है ना, कैटेगरी वो भी होगा ना मैडम, जिसमें आरसीएम नहीं भी लगेगा और उसमें जीएसटी नहीं लग के आया है, वो थर्ड कैटेगरी होगी. वो क्या डू? हां, हम 3 लेजर खोलते हैं. एक प्रोफेशनल फीस फ्रॉम अनरजिस्टर्ड डीलर. अभी वो उसका ऐसा है अनरजिस्टर्ड, वो 20 लाख के नीचे है तो वो जीएसटी चार्ज ही नहीं करेगा. सेकंड है कि उसमें मुझे आरसीएम भरना नहीं है, चार्टर्ड अकाउंटेंट का फीस मुझे आएगा, तो मैं थोड़ी ना फिर उस पे आरसीएम भरेगा. ओनली लॉयर के लिए मुझे भरना है. देयर विल बी 3 सेपरेट लेजर. So ideally, ये सेशन का यू नो दी टेक होम दैट व्हेनेवर यू क्रिएट द लेजर, फर्स्ट सिनारियो पहले समझ लीजिए, इंसिडेंट को समझ के फिर क्रिएट कीजिए लेजर. और अगर आप सही ढंग से करोगे तो आपका 3B वहीं से क्रिएट हो सकता है. मुझे वो क्यों ना बोल रहा है, आई एम ऑल्सो वॉन्ट टू सी दिस, वन सेकेंड. एस्केप, F11 फीचर्स, हमने स्टैट्यूटरी इंडेक्सेशन में हमारा नंबर डाला. हाँ, मुझे उसका नंबर डालना पड़ेगा ना. किसका डालू? प्रकाश का. वी हैव मनमीत जी, मनमीत जी, यू कंटिन्यू टॉकिंग. हेलो मनमीत जी, मनमीत जी, वी कैन हियर. हेलो उनका ऑडियो वीडियो दोनों चालू है? नहीं मैडम, मुझे नहीं दिख रहा है उनका ऑडियो ऑन है, बट ही इज नॉट एबल टू स्पीक. आई गेस उनकी आवाज नहीं आ पा रही. ठीक है मैडम, आप कंटिन्यू कीजिए. वी कैन कंटिन्यू, कनेक्ट में ज़रा टाइम नहीं है, वी कैन देन फॉर्मली इंट्रोड्यूस सर एट द एंड. यस हाँ, कोई वादा नहीं है. तो जीएसटी, एक मिनट ना, ये इसको छोटा कर दूं मैं. हाँ Thank you.
मैंने एक्सपोर्ट रिटर्न बटन दबाया है. वंस 3B इज डन, फिर आपको वहां पे आपका जो एक मिनट ऑफलाइन टूल, एक मिनट, मैंने यहाँ पे वो बना के रखा था. तो ये GSTR 3B की एक्सेल यूटिलिटी साइट से डाउनलोड करके रखने की, जो फोल्डर में आप वो रखते हो वहां पे ये आप, मैं यहाँ से ये पाथ सिलेक्ट करती हूँ, फिर यहाँ टैली पे जाके कंट्रोल ऑल्ट वी एंड आई विल प्रेस ओपन एक्सपोर्टेड फाइल यस एंड से यस. सो इट विल एक्सपोर्ट योर GSTR 3B. फ्रैक्शन ऑफ टाइम ले से इसमें जस्ट कम है डाटा. हमने अभी तक तो 10-12 कितने वाउचर्स हमारे 11 वाउचर्स है. टोटल नंबर ऑफ वाउचर्स फॉर द पीरियड 11, इंक्लूडेड इन रिटर्न्स 8, पार्टिसिपेटिंग इन रिटर्न टेबल 7, नो डायरेक्ट इम्प्लीकेशन इन रिटर्न टेबल 1. अब नो डायरेक्ट इम्प्लीकेशन वाला कौन सा वाउचर है वो देखना पड़ेगा, क्योंकि हमने तो सभी वाउचर ऐसे किए थे जो इसके अंदर आने चाहिए. मेरा वॉल्यूम ठीक से आ रहा है ना? यस, आपका वॉल्यूम आ रहा है. थैंक यू. हाँ हाँ, नो प्रॉब्लम. हाँ देखो, अभी वो पूरा खाका बना है, वो अपडेट कर रहा है रो नंबर्स एंड इट विल क्रिएट अ रिटर्न GSTR 3B फॉर अस. जनरेट करने के पहले वो ट्रायंगुलर रिपोर्ट में से इनकम्प्लीट मिसमैच इन्फॉर्मेशन कर देगा, सो देन your report will be 100% fact. मैंने पहले से ही YouTube से डाउनलोड करके 3B. यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी जो नाम नंबर ये सब वैल्यूएशन, यहाँ पे आपका सेल्स, आउटवर्ड सप्लाई, इनवर्ड सप्लाई, लायबल टू रिवर्स चार्ज, वो यहाँ पे वो खुद लेके आ गया. देन एलिजिबल ITC, इनवर्ड सप्लाई, लायबल टू रिवर्स चार्ज, वो खुद उन्होंने ले लिया. ऑल अदर ITC भी वो लेके आ गए और ये आपका नेट ITC अवेलेबल लेके आ गया है. सो 3B यहाँ से आपका रेडी होके जनरेट फाइल करके आप JSON बना के फिर वो अपलोड कर सकते हैं. तो छोटे मोटे ट्रेडर्स है ना, जिनका थोड़ा सा भी परफेक्ट कॉन्फ़िगरेशन करते हो, तो आप टैली में से ही GSTR 3B एज वेल एज GSTR 1 दोनों जा सकते हैं. आपको चाहिए तो अभी हम उसका GSTR 1 के लिए देख लेते हैं. GSTR 1 इनकम्प्लीट मिसमैच नीड टू बी रिजोल्व, तो हमें उसके ऊपर हमेशा फोकस करना है. ये सिनारियोस बना हरे, अभी देखो एज अ CA हमें तो बाहर से डेटा हमारे वहां आएगा, तो हमारा काम पहले यही देखने का रहेगा कि देर इज अ एनी एम्बिग्विटी इन डेटा, देन वर्क ऑन दैट डेटा. और ये जैसे ही बोला ना मुझे अभी वो मार्क वाउचर आपको दिखाना है, वो मैं अभी आपको दिखा देती हूँ कि कहाँ से वो आपको मिलेगा. हाँ, तो ये टाइप ऑफ एक्सेप्शन देखो उन्होंने बता दिया, GSTR नंबर इज नॉट मेंशन, तो वो हमें ठीक करना है. 06 करके जो भी नंबर है वो अगर ठीक कर सकते हैं, तो हमें यहाँ पे वो नंबर डाल के 06, वो बाद में बोलते रहेगा ये बराबर नहीं है उसको, अभी आज आई थिंक वो कुछ इंटीग्रेशन करके रखा है, वेरीफाई वो बोलते रहता है, तो डायरेक्ट वो चेक करता है कि नहीं पता नहीं है. देखा ना, नॉट वैलिड लिख के भी आ गया. मीन्स देर इज अ इंटीग्रेशन बाय टैली टू चेक द नंबर इज प्रॉपर और नॉट. Are we getting? So, without that, एक बार मैं उसको बोलती हूँ जरा मुझे जनरेट करके दे, तो मैं एक्सपोर्ट करती हूँ रिटर्न. यहाँ पे ओपन एक्सपोर्टेड फाइल, लेट अस एक्सपोर्ट. इसमें अभी पाथ मैंने चेंज नहीं किया क्योंकि यहाँ पे मैं कोई यूटिलिटी के थ्रू काम नहीं कर रही. जहाँ पे यूटिलिटी सेव्ड है वहां पे जरूरत पड़ती है आपको के पाथ प्रॉपरली बोलो, नहीं तो क्या के देयर इज नो यूटिलिटी अवेलेबल टू एक्सपोर्ट. टैली वी इटसेल्फ विल टेल यू.
वैसे तो देखो, एक्सेल बोलो, इंटरनेट बोलो, टैली बोलो, एवरीथिंग इज समुंदर. जितना भी हम सीखे उतना कम है. विद द टाइम जो हमारे पास अवेलेबल था आज का 2 घंटे का, हमने काफी सारा मतलब कंपनी क्रिएशन, मास्टर क्रिएशन से लेके डेटा एंट्री, आरसीएम, एडवांस रिसीट. देखो हमारे पास रिसीट वाउचर एक ही है, तो वो यहाँ वो बता रहा है आपका ये नंबर 222, ये डॉक्यूमेंट्स आ गया यहाँ पे आपका B2B में. ओके आपका B2C है, B2CS है. आपके पास वो नहीं था ना नंबर? क्योंकि मैंने इसमें प्रॉपर डाला नहीं है ना सेल्स में आपके लिए, इसीलिए मैंने वो आपके लिए एक और एक कंपनी खोल के रखी थी जो मैंने बंद करने की मेहनत की थी. अच्छा अभी GSTR 1 में मैं अगर खड़ी हूँ और मुझे F3, F3 फीचर्स क्या होता है, दूसरी जो कंपनी खुली है वो अगर आपको देखनी है तो वहां पे जाके, और यहाँ पे आपको पीरियड चेंज करना पड़ेगा क्योंकि इसमें 1920 डेटा है. सो इफ यू सिलेक्ट से 1st of July 19 से 31st July 19, ये जो डेटा है जिस क्लाइंट का, वो मंथली रिटर्न फाइल करते हैं. ज्यादा डेटा रहता है उसमें मंथली रिटर्न. जब तक वो चालू करता है हमारे इसमें देखते हैं पीपीटी में, एडजस्टमेंट एंट्रीज हमने सीख ली. ये रिवर्सल ऑफ ITC, यस दिस आल्सो लाइक वो डिक्रीज इन टैक्स लायबिलिटी, वो स्टेट एडजस्टमेंट में जाके आप कर सकते हो. एंड आपको ये रूल अंडर 37(2), 180 डेज में अगर हमने पेमेंट नहीं किया है क्लाइंट को, तो गवर्नमेंट इज डिनाइंग द इनपुट टैक्स क्रेडिट दैट यू नीड टू पास अ एंट्री. और समझो वो प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का, वो हमने 12 और 18% 2 अलग से बनाए थे, उसकी अभी तक एंट्री नहीं मारी. तो उसमें भी क्या होता है कि देर विल बी एग्जम सेल्स. सपोज कोई कंपनी है वो बिजनेस पर्पस के लिए नहीं यूज, मतलब वो बोलते ना सेल्स क्वांटम के हिसाब से प्रोपोर्शनेट रिवर्सल ITC और नॉन बिजनेस सप्लाई अंडर रूल 42, तो वो प्रोपोर्शनेट डिसाइड करके हमें अपनी आउट इनपुट टैक्स क्रेडिट देनी पड़ती. प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी अकाउंट डेबिट करके उतना इनपुट हम कम कम करेंगे तो एक्सपेंस आउट तो होगा ही होगा, से खर्चे में बाद में. फिर हर मंथ की जब हमारी टैक्स लायबिलिटी क्रिएट है तो हम उसको कैसे करेंगे, तो आउटपुट IGST अकाउंट को डेबिट करके ये जो इनपुट जहां जहां अवेलेबल है वो आपको सिलेक्ट करके एडजस्टमेंट को, मतलब जर्नल जब मारते हैं डिक्रीज ऑफ टैक्स लायबिलिटी एडजस्टमेंट अगेंस्ट क्रेडिट करोगे, तो वो प्रॉपर अकाउंटिंग पैटर्न आपकी टैली में कॉन्फिग्रेशन होती है. सिमिलरली CGST जब आप सेटअप करोगे, स्टेट एंड सेंट्रल एक दूसरे से बनती नहीं है, ऐसे मैंने याद रखा है कि CGST कैन बी सेट ऑफ अगेंस्ट CGST एंड IGST ओनली, एंड SGST विल बी सेट ऑफ अगेंस्ट SGST एंड IGST. सी और एस का मिलन नहीं है. एंड आई थिंक थैंक यू फॉर बीइंग अ वंडरफुल ऑडियंस. यहाँ पे ऑडियंस मुझे दिख नहीं रहा है. वो पूरा थैंक यू सो मेरा मच मैडम। स्क्रीन नहीं अभी शेयर चालू है ना, उनका स्क्रीन दिखेगा तो आई कैन सी देम. नहीं मैडम, ऑडियंस कैमरा चालू कर सकती है। सो फ्रॉम माय साइड दिस इज ओवर. GSTR 1 अगर बन के आ जाएगा, बनता ही है, देयर इज नो डाउट अबाउट इट. इसमें डेटा ज्यादा है तो आप अगर मास्टर कॉन्फ़िगरेशन क्लियरली प्रॉपरली करेंगे तो टैली TDS भी खुद प्रॉपरली कैलकुलेट करता है, CGST IGST खुद करता है, RCM के लिए भी आपको एडजस्टमेंट एंट्री पास करनी है तो आपका 3B भी वो प्रॉपरली क्रिएट करता है, और आपको वो पहले यूटिलिटी डाउनलोड करके JSON भी खुद यहाँ से आप बना सकते हैं. ओके और रिकंसिलिएशन लोग सब करते ही होंगे, साइट से डाउनलोड करते हैं, यहाँ से आप एक्सपोर्ट कर दीजिए और वी लुकअप या सब कर दीजिए. दिस आर द वेज यू कैन हैव प्राइवेट पे काम कर सकते हो, जो जो लोग कंफर्टेबल है कि जो टैली का आप इनपुट क्रेडिट है आप उसको एक्सेल में एक्सपोर्ट कर दीजिए और उसको 2A के साथ मैच कर लीजिए, मतलब डाउनलोड फ्रॉम दी
पोर्टल द टू वे अवेलेबल. क्योंकि क्या हो जाता है, मैं आज सुबह ही मेरी बात हो रही थी निकुंज से कि प्रॉब्लम है टू वे के साथ, हम हर मंथ का रिकंसिलेशन में इश्यू होने वाला है क्योंकि क्वार्टरली सामने वाला अपलोड करने वाला है जबकि उसका क्वार्टरली है. तो धोखा है वो परचेज इन जुलाई, माई वुड बी रिफ्लेक्टेड ऑन अ पोर्टल ऑन 20th of October, क्योंकि 20 अक्टूबर ड्यू डेट रहती है तब तक तो वो मतलब. और आइडियली मैंने देखा इंडिया में कोई 5 तारीख को बहुत जल्दी चढ़ाता है, ऐसा होता ही नहीं है. वो 17, 18, 17 से लेके 20 में ही सब रिटर्न जाते हैं आइडियली, जो ओवरऑल सिनारियो. तो तब तक तो वो आपको दिखेगा ही नहीं, आपको आप डुए लेके भी बैठो तो रिकंसिलेशन क्या कर पाओगे आप. तो बेस्ड ऑन द अकाउंटिंग डेटा ओनली यू हैव टू फाइनलाइज योर 3B लॉक. GSTR चेक कर सकते हो. हाय आई कैन सी यू निकुंज राव फाइनली टुगेदर समथिंग. एनी फर्दर क्वेरीज वी हैव? वी कैन टेक द क्वेरीज मैडम. परफेक्ट टाइमिंग के साथ हमने इसको लॉक किया है. यस निकुंज, आपकी आवाज नहीं आ रही है मैडम. वॉल्यूम तेज कीजिए ना आपके हेडफोन्स का. टॉकिंग लिख के आ रहा है, आई कांट हियर यू. आप वॉल्यूम थोड़ा तेज कीजिए ना मैडम आपके हेडफोन्स का. आई गेस दैट इज द इशू. ऑडिबल? ऑडियो ऑफ नहीं है ना निकुंज आपका? नहीं नहीं मैडम, बिल्कुल चालू है. बिल्कुल बिल्कुल चालू है मैडम. I guess I'm audible to others. Yes. Please yes. respond in the chat box. Yes, Nikunj, you are audible. Madam. Okay. Okay. Hello. Madam, there is this query. I'm posting the query. In GST return, details is picked up from sales, purchase ledger or tax ledger or party ledger. Vandana madam, am I audible? Which maine press to nahi kar diya. Okay, Akash, you can read out the queries to her. Posted in our chat box. Akash? Yes, Nikunj. I'm a chat book, main chat box mein dalta hun. You can just read the queries out. There is a query, ma'am, in GST return. Put the query. Oh, saying huh. This is not a query, I guess. This is was the response regarding whatever the. This is that was the response to. Okay. Take the webinar. I have one query. Mari awaaz aa rahi hai importantly. I have one query, ma'am. Are you? Am I audible? Tumko phone karna padega. Please hold. Yes, you are audible. Yeah. Oh, finally. Yeah. Wow. When we made the payment against the import, I guess madam is not audible now. Yeah. Ma'am, you are not audible now. Vandana madam, you can say something so we can come to know ki aapki awaaz aa rahi hai ki nahi. Vandana madam, just a minute. मैडम अभी फोन म्यूट हुआ नहीं तो आवाज आ रही थी हमें. आपकी आवाज हमें आ रही है?
इसके लिए मैंने फोन किया आपको, बट देन द पॉइंट इज कि मैं फोन कर रहा हूं तो आप छूट जाती हो। प्लीज I'll keep this phone on right now. Yeah. Okay. So, madam, there is this query. Should I take the queries later on? I'll send you the message. You can send the answer later on, ma'am. Okay. I have multiple expense invoice for same nature of expenses but with different HSN codes. Do we have to have separate ledgers classified based on HSN code? Singh ji online now. Finally, Manmeet ji, you made it. Good to see you. Good evening. Unfortunately, I can't hear Manmeet also. We can't. Even we can't hear him. Now, finally, we can. Audio band kar diya tha. No, madam, no way. Okay, just kidding. Actually, we'll take just one query, one last query, ma'am. I guess it's a query only. In GST return, details is picked from sales purchase ledger or tax ledger or party ledger. Two, in GSTR1, voucher number is picked up or voucher reference number is picked up. Sales ka to wo voucher number par pakdega, na voucher number jo upar hai wo pakdega. Okay. Okay. Third, while passing sales entries on left bottom side, yellow box appears, but sometimes GSTN is not mentioned or incorrect GSTN is shown. Whether this box is relevant or not, while filing GSTR1, GSTN is taken from party's ledger or this yellow box. Yeah, this is a very relevant one. Even I have faced this issue. Okay, ma'am. Thank you so much, ma'am, for this wonderful session. I hope I did justice to whatever you were explanation with. Our members can give me that feedback over chat box, whether it was good or not. For me, I'm sure it was a great session, ma'am. Too good. It was very lively. The best part is ki you kept the attention totally in the topic. And now I request. Okay. Thank you so much. थैंक यू बोलना था मेरा जिन्होंने अनाउंस किया था एंड मैम एक फॉर्मल वर्ड ऑफ थैंक्स बाय वन ऑफ आवर कोऑर्डिनेटर सीए किशोर किशोर प्लीज या थैंक यू निकुंज कैन यू हियर मी यस या निकुंज या ओके इट आई किशोर मेहता ऑन द बिहाफ ऑफ द
binder CP study circle of WIIC would like to propose a vote of thanks to our multifaceted and multi-talented speaker. And does ma'am, you are very energetic. You have explained the topic with versatility in such a lucid manner. Ma'am, you have started. Everybody will agree with me that you have started right from the basic of creating a company. Then you have gone through creating the ledger and explained the GST effect in each and every your example. We have also came to know practically while posting the entries that where we have struck exactly. I am sure that participant had a lot of takeaways from today's VCM. Also like to thank each and every participant for. Okay. Okay. Hello. Yes. क्योंकि देखो हमारे वहाँ टेली का डेटा क्लाइंट के वहां से आता है. हर सीए को ये ट्रबल होती है कि हमने जो करेक्शन किया ना फिर वो हमारे से मांगते रहते हैं कि आपने क्या किया. तो वो आपको ना अनफॉर्चुनेटली देखो ना ये मेरा वो काम कर रहा है उसको बोलो भाई चुप क्लोज हो जा मैं नया कभी कुछ तो है ना. हाँ चलो F3 बाइंडर में ही है ना हम लोग. वो बंद ही हो गया मैं तो लगती भाई बंद हो जा परेशान मत कर. ये क्या है देखो आपका जो होता ना देखो हमारे लिए क्या होता है कि हमारा जो पेन पॉइंट है वो होता है कि डेटा हर मंथ अलग अलग आता है. अगर हम अकाउंट से लिखते एक होता है रिमोट एक्सेस एक होता है आपको मैंने बोला एनी डेस्क ले लो या रिमोट एक्सेस ले लो या डेटा आपके ऑफिस में आता है. डेटा थ्री सिनेरियो तो अभी सिलेक्ट कंपनी में हमारा बाइंडर को लेने के लिए हमें जाना पड़ेगा प्लांट पे और बाइंडर स्टडी सर्कल मैंने कहा खोला था लास्ट लेक्चर जो टेली का हमने लिया था डब्ल्यूआरसी का नवी मुंबई में और 18-19 यहाँ पे नई कंपनी खुली है. मतलब ये पार्ट भी आपको याद रखना पड़ता है आपने कहाँ पे टेली खुला था. ये हो गया बाइंडर और ये हो गया बंदना. अब मैं भूल गई पासवर्ड तो आप लोगों का किस्मत. अगर मैं भूल गई पासवर्ड तो आप लोगों का किस्मत. ओके डिस्प्ले देन देयर इज समथिंग कॉल्ड एक्सेप्शन रिपोर्ट देन देयर इज समथिंग कॉल्ड मार्क वाउचर. गो टू मार्क वाउचर. मैंने बोला आज हमने शुरू में 8-11 में मार्क किया तो जितने भी वाउचर आप ट्रेड करोगे वो यहाँ पे आ जाएंगे. तो आज जब टैली आपके वहां आता है 8-11 में जाके मार्क वाउचर पे एनेबल कीजिए वो कंपनी ने और फिर आप जो भी करेक्शन करोगे वो यहाँ पे आपको दिखेंगे. आर यू गेटिंग? Yes. हाँ बस तो दिस इज व्हाट आई वांटेड. इसको आप XML में एक्सपोर्ट कर सकते हैं यू नो ऑल दैट राइट. यहाँ पे डिफॉल्ट है तो यहाँ पे एक्सेल के बाद XML है तो अगर आप एक्सेल उनको करोगे तो उनके वहां अगर आपने कोई लेजर क्रिएट नहीं किया है वन क्वेश्चन हमने नया लेजर क्रिएट किया है तो मास्टर आपको उनको बताना पड़ेगा. आपने अगर कुछ नहीं किया है मास्टर तो सिर्फ खाली डेटा दे देंगे XML फाइल दे कैन इम्पोर्ट सो दे डोंट नीड टू एंटर री एंटर द डेटा. ओके सो दिस फीचर आई प्रिफर दैट ऑल चार्टर्स शुड यूज देन द डेटा इज कमिंग टू आवर ऑफिस राइट. थैंक यू वेरी मच फॉर अलाउिंग मी अगेन टू शेयर द स्क्रीन. That's your dedication. That रहते रहते लास्ट में कुछ और आपने वैल्यू एड दे दिया हमें एंड दिस वॉज वेरी यूजफुल मैम. सो दिस ब्रिंग्स डेटा सिंक. ओके नाउ आई वुड रिक्वेस्ट मेंबर्स टू प्लीज वेट फॉर टू मिनट्स बिकॉज वी हैव डेप्यूटी कमिश्नर फ्रॉम जो आलिया. We thank him for making it to the session but was not able to due to connectivity issues. Little madam, please. You could introduce. Manmi ji, I hope you are online and you are able to listen to us. Yes,
Should I? Yes, yes, please. Yeah. Okay, we have with us Mr. Manmeet Singh Ahluwalia, the Deputy Commissioner, Jodhpur GST Audit and Jaipur Central Excise and GST Bureau. Earlier, he was Deputy Commissioner of ICD Tughlakabad, New Delhi. And before, he was Deputy Commissioner at India's National Committee on Trade Facilitation Secretariat, chaired by the Cabinet Secretary for implementation of WTO Trade Facilitation Agreement in India. Earlier, sir has served various positions with Indian government departments, and sir is awarded for outstanding contribution in implementing the Trade Facilitation Agreement in India. India by Freight Forwarders Association of India. Yeah. And also had in drafting, conceptualizing, formulating India's National Trade Facilitation Action Plan, which was for 2017 to 20. Sir has undergone various international trainings at various places like South Korea, Thailand, Bangkok, London, Belgium, Brussels, Washington, Richmond, and Singapore, etc. And also undergone various trainings in India as well. Sir has served as a trainer with India Capacity Building Initiative for Trade Workshop on Implementation of Trade Facilitation Measures and Sharing of Best International Practices. Also, he has taken many training sessions for Indian Revenue Services offices. Thank you so much. We have sir with us, but I think there is a connectivity issue. Yes. Now I would request Kishore to formally thank ma'am for her great effort and contribution. Yes, thank you, Nikunj. Can you hear me? Yes. Yes. Thank you, ma'am. I, Kishore, on the behalf of the Binder Study Circle, would like to say that it's my privilege to propose vote of thanks to our multifaceted and multi-talented speaker. The speaker, everybody will agree that the speaker was so energetic, and we would appreciate her depth of knowledge in Delhi. We have started, everybody will agree that ma'am have started the lecture with creating a company, then she take us to creating the ledger right from the basic, and we also came to know while posting the entries where we have stuck, and we have got a practical knowledge. So I would hope that the members will practically practice after hearing such a session, and I'm sure that our participant had a lot of takeaways from today's VCM. I would also like to thank each and every participant for making this VCM a resounding success. Thank you, ma'am, for your energetic lecture, and thank you to all participants. Thank you, Nikunj, and thank you, Ritu. Madam, tamara ji energy che and tamara jo knowledge che e aparampar che. Thank you, madam. Thank you so much. Thank you.
recording first. We'll definitely have one more session, ma'am, on this, so that we can have the other aspects of Tally and GST. Thank you so much. We take your leave. Members.